Dear student, assalamu alaikum and walaikum assalam. Thank you all for joining us, and we are waiting for more students to join in, so we will start shortly. If you have any queries, any concerns, just feel free to write in a chat box. We won't be able to unmute most of the students because of the problem and signals issues. So you can write it your concerns in the chat box, so we will follow it. Assalamualaikum everybody, I hope all of you are doing well. Today we are celebrating, rather we, I should not be saying celebrating, but observing World Hypertension Day, just to make sure that we all remember that hypertension is a leading cause of cardiovascular diseases and mortality, and in Pakistan it's a huge problem. So we're going to start in the next 2 to 3 minutes. I'm just going to tell you the a bit of the rules of the session, how you're going to communicate, how you're going to make it interactive. So all of you, you can write in your chat boxes. If you have any questions during the session, you can ask in your chat box and I'm going to answer it there and then. Besides that, we're going to have a few cases to discuss, and we're going to, these will be the objectives of the session. So by the end of the session, participants will know pathophysiology of hypertension, approach to a patient with high blood pressure in primary care setting. That is, you would know how to take a history, examine the patient and how to manage the patient, how to diagnose hypertension and how to classify it according to the latest NICE guidelines, which is 2019. Indications of different antihypertensives and its uses, its adverse effects, what antihypertensive to use when, indications to refer hypertensive patients in primary care setting, and management of asymptomatic as well as symptomatic hypertension, which I think is a huge problem, because a lot of times I see hypertension being managed incorrectly. Sometimes, you know, we don't know how to manage hypertension. Sometimes it's the patient's anxiety due to which we get sort of a bit nervous ourselves and end up over managing hypertension, acute hypertension. So we have to be very careful about what we are offering to the patient in terms of pharmacological treatment and as well as what we are counseling to the patients. So we are going to start in the next 2 to 3 minutes. Walaikum assalam, Masuma, Taravanti, Dr. Ali, everybody. Good to have you all here. And keep on please interacting in your chat boxes so that I can answer all your queries throughout the session. Moreover, we are also going to have some best choice questions, which will help you in any of the exams you're trying to take, for example, MCPS and MRCGP. And even if you're appearing for certain diploma exam or even for USMLEs, you know, these are common clinical questions, which are very, very important. There's a huge part of hypertension and cardiovascular risk factors in any family medicine exam you appear in, or even if you appear in an internal medicine exam, that's the major part of your, a lot of part of your cardiovascular module is based on hypertension. So we are going to discuss a few best choice questions as well. Walaikum assalam, Dr. Ratan, Dr. Samreen, everybody. So let's start.
So did you know that 1 billion people are living with hypertension worldwide, and it's expected that this number will reach 1.56 billion by 2025. And that is huge. If you look at the Pakistan hypertension fact sheet as laid down by WHO, you see that a total of 37.3 million adult population have hypertension. And unfortunately, 36 million people do not have it under control. Now, you know, it's not only the incidence which is rising, but it's the number of complications people would turn up with because of uncontrolled hypertension, because of untreated, unscreened hypertension, undiagnosed hypertension, which people do not even know about. Aur aisa kyun hota hai? क्यों लोगों को हाइपरटेंशन का पता नहीं होता है? क्यों? व्हाट डू यू थिंक? क्यों लोगों को पता नहीं होता उनको हाइपरटेंशन है? कभी चेक नहीं करवाया होता है? आई अंडरस्टैंड, लेकिन चेक क्यों नहीं करवाया होता है लोगों ने? द रीजन इज के मोस्ट ऑफ द हाइपरटेंशन इज एसिम्प्टोमैटिक. एब्सोल्युटली डॉक्टर नासिर और डॉक्टर नायला इज ऑल्सो राइट कि दे डू नॉट हैव एक्सेस टू बेसिक प्राइमरी केयर. यस, दैट्स अ रीजन नायला, बट बिसाइड्स दैट द इशू इज कि देखिए ना, अगर हमें कोई प्रॉब्लम हो रहा हो तो हम किसी भी तरह डॉक्टर के पास पहुंच ही जाते हैं ना. अगर सिम्टम्स ही ना हो, अगर आपको पता ही ना चले कि आपको ब्लड प्रेशर है, तो आप डॉक्टर के पास जाएंगे ही नहीं. सेकेंडली, जो लोग आते भी हैं सिम्टम्स के साथ, वो बेसिकली सिम्टम्स अक्सर आई वुड से मेजॉरिटी ऑफ द टाइम्स एंग्जाइटी के होते हैं, डिप्रेशन के होते हैं, दूसरे सिम्टम्स होते हैं. ब्लड प्रेशर उनको लगता है कि उस सिम्टम्स की वजह से है या उससे वो कोरिलेट करते हैं, लेकिन होता नहीं है. तो अगर आप प्रेशर उनका नॉर्मल भी कर देना, तब भी दे वुड कंटिन्यू टू हैव दोज सिम्टम्स. सो दोज सिम्टम्स आर नॉट ड्यू टू हाइपरटेंशन, दे आर ड्यू टू सम अदर इश्यूज. मोस्टली फंक्शनल होता है, मोस्टली साइकोलॉजिकल इश्यूज, एंग्जाइटी, इसकी वजह से होता है. And we do not have regular checkups, we do not have regular screenings. जब तक हम बीमार नहीं होते, तब तक हम डॉक्टर के पास नहीं जाते. And Dr. Nusrat is right by saying that it is a silent killer. Absolutely. And that is why you see that the prevalence of uncontrolled hypertension is rising by the day in Pakistan. और ये जो आपको dotted lines नजर आ रही है, ये दुनिया भर के दूसरी countries में है जहां पे uncontrolled hypertension कम होता जा रहा है, क्योंकि hypertension की care improve होती जा रही है, लोगों के अंदर awareness आती जा रही है, लोग अपनी दवाइयां लेते हैं, लोगों के पास access to primary care है, लोग screen करते हैं, और complications को आप इस तरह prevent कर सकते हैं. But in Pakistan, the uncontrolled hypertension ki jo prevalence hai, it is increasing by the day. And you can see that by 2025, ye kahan se kahan pahunch rahi hai, theek hai? It's increasing by every year. And that is a huge, huge concern. Theek hai? So today we are going to learn how to approach a patient with hypertension. As general practitioners, what I would advise you all is कि आप लोग सब लोगों के clinics में जरूर blood pressure apparatus होना चाहिए. आप लोगों को सबके blood pressures, चाहे वो गले खराब के साथ आए हो, चाहे वो नज़ले के साथ आए हो, चाहे वो पेट के दर्द के साथ आए हो, आपको सबका blood pressure check करना चाहिए. अगर आपके पास बाहर staff नहीं है, अगर आप अकेले clinic करते हैं, कभी कभी आप staff नहीं रखना चाहते हैं, आप initially शुरू किया होता है आपने, and you don't have the resources to hire a staff, तो फिर आप खुद blood pressure सारे patients का check करें. I have done it myself multiple times. I still do it. अगर कोई patient बाहर से blood pressure किसी वजह से check करवा के ना आए, या आए और मुझे शक हो, बढ़ा हुआ हो किसी का pressure, I would always recheck it. It is very important. Yes, Dr. Ali, it is very important to check blood pressure in clinics. Mandatory है, बिल्कुल mandatory. I would say general practitioners के लिए it's a crime not to check blood pressure in your clinics. So what is the pathogenesis of hypertension? I'm just going to briefly touch upon it. आप लोगों को undergraduate में पढ़ा ही होगा, आप लोगों ने, just to revise. It is a disturbance in autoregulation and due to increased vascular resistance, जो के normalized नहीं होती, उसकी वजह से one of the factors which leads to hypertension. Excess sodium intake, ठीक है, ज्यादा salt intake, उसकी वजह से variety of mechanisms body में activate होते हैं, जिसकी वजह से pressure high हो जाता है. Renal sodium retention की वजह से जो है pressure high होता है.
डिसरेगुलेशन ऑफ रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरोन एक्सेस, इसीलिए जो है वो क्रॉनिक रीनल फेलियर के साथ ब्लड प्रेशर और ज्यादा प्रॉब्लम बनता है. इंक्रीज सिंपथेटिक ड्राइव, ठीक है, ड्यू टू वेजो कंस्ट्रिक्शन. इंक्रीज पेरिफेरल रेजिस्टेंस, अगैन ड्यू टू वेजो कंस्ट्रिक्शन, इट मे बी ड्यू टू एथीरोस्क्लेरोसिस. एंडोथेलियल डिसफंक्शन, अगैन ड्यू टू एथीरोस्क्लेरोसिस, ठीक है. सेल मेम्ब्रेन ट्रांसपोर्टर पर्टर्बेशन, जिसकी वजह से जो है वो आपके सोडियम का ट्रांसपोर्ट इज फॉल्टी. एंड देन फाइनली इंसुलिन रेजिस्टेंस या हाइपर इंसुलिनीमिया, एंड दैट इज द रीजन हाइपरटेंशन इज लॉट ऑफ टाइम्स, मोस्ट ऑफ द टाइम्स ऑल्सो एसोसिएटेड विद डायबिटीज, ठीक है ना. तो ये सारे जो पाथवेज हैं इसके थ्रू हाइपरटेंशन जो है वो होता है. So, जो है वो let's look at the first case and you're going to tell me how to approach this patient. A 62 years old retired gentleman presents with leg swelling. ठीक है, leg swelling हो रही है इनको. On examination, his BMI is 29 and his blood pressure is 152/86 millimeters of mercury. तो अब इनकी हिस्ट्री में आप क्या क्या पूछेंगे, जल्दी से पॉइंट्स बताते जाइए मुझे, so that I can just say it and all of us revise के इस patient की history में क्या क्या पूछेंगे. So Naila, उससे पहले कोई symptoms पूछ लेते हैं, है ना, presenting complaints पूछ लेते हैं, leg swelling के अलावा और क्या क्या हो रहा है. Let's ask about, okay, headache के बारे में पूछेंगे, unilateral leg swelling है, bilateral है, shortness of breath है कि नहीं. Shortness of breath के अलावा target organ damage, chest pain on exertion, very good. So chest pain on exertion, urinary output, ठीक है, vision ठीक है या नहीं है, all those complications के बारे में पूछेंगे, ठीक है. Sleep कैसी है, ठीक है, चलते चलते पैरों में दर्द तो नहीं हो जाता, claudication जिसको कहते हैं, intermittent claudication वाला symptom. कोई previous blood pressure का record क्या है, कोई medications blood pressure के लिए already use कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं. फैमिली हिस्ट्री है कार्डियोवैस्कुलर डिसऑर्डर की, हाइपरटेंशन की. साइकोसोशल हिस्ट्री इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. प्रीवियस इन्वेस्टिगेशंस क्या हुई हुई है, एक्सीलेंट. सॉल्ट एंड डाइट इनटेक, डाइटरी हिस्ट्री बड़ी इंपॉर्टेंट है. स्मोकिंग हिस्ट्री इंपॉर्टेंट है, एल्कोहल स्मोकिंग. हमारे यहाँ पे पान, गुटखा, टोबैको, यू नो टोबैको इज अनदर कॉज ऑफ हाइपरटेंशन. डायबिटिक है, कोई और कोमॉर्बिड्स हैं, एब्सोल्युटली. सदफ कह रही है सेडेंट्री लाइफस्टाइल, मतलब फिजिकल एक्टिविटी के बारे में पूछेंगे, इमोबिलिटी तो नहीं है. और कोमॉर्बिड करते क्या है, ऑक्यूपेशन क्या है. साइकोसोशल में बेटा हमने ऑलरेडी जो है स्ट्रेस और डिप्रेशन के बारे में पूछ लिया. स्लीप पैटर्न, वेरी गुड. सो यू ऑलरेडी कवर्ड ऑलमोस्ट ऑल द इम्पॉर्टेंट हिस्ट्री पॉइंट्स, ठीक है. एंड नाउ यू गोइंग टू लुक के भाई एग्जामिनेशन में भी क्या देखेंगे. अच्छा, हर मेडिकल हिस्ट्री में ना एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, कि वो क्या होते हैं. मैं हमेशा कहती हूँ कोई भी चीज की मेडिकल हिस्ट्री लेंगे, एक पॉइंट ऐसा होता है जो नहीं मिस करना होता है, बिल्कुल डॉक्टर कायनात, रेड फ्लैग्स. यू कैन नॉट मिस रेड फ्लैग्स, ठीक है. अब मेडिकल हिस्ट्री ऑफ हाइपरटेंशन में टारगेट ऑर्गन डैमेज की अगर कोई सिम्टम्स है तो वो रेड फ्लैग्स हो गए आपके. और वो टारगेट ऑर्गन डैमेज वाले सिम्टम्स कौन कौन से हैं, रेड फ्लैग्स, विजुअल प्रॉब्लम, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, और चेस्ट पेन ऑन एक्सर्शन, इंटरमिटेंट क्लॉडिकेशन की सिम्टम्स, चलते चलते रुकना पड़ता है, दर्द होने लगता है, यू नो दीज आर ऑल रेड फ्लैग्स, सही है. सो ऑलरेडी हमने वेट लॉस, इट कुड बी एसोसिएटेड विथ वेट लॉस. अगर हाइपरटेंशन है, बहुत सिवियर हाइपरटेंशन किसी को हो रहा है और वेट लॉस के साथ एसोसिएटेड है, क्या चीज आएगी दिमाग में, हाइपरटेंशन एसोसिएटेड विथ वेट लॉस एंड टैकीकार्डिया. चले और मैंने हेल्प कर दी. हाइपो क्या कायनात, डायबिटीज, नो, यस हुमेरा, हाइपरथायरॉयडिज्म जहन में आना चाहिए. हाइपरथायरॉयड, नॉट हाइपोथायरॉयड बेटा. टैकीकार्डिया, हाइपरटेंशन एंड यू नो ब्लड प्रेशर हाई, ठीक है. सो इसके साथ जो है वेट लॉस एंड वेट लॉस, ठीक है. हाइपरथायरॉयडिज्म दिमाग में आना चाहिए. पास्ट हिस्ट्री में ऑलरेडी आप लोगों ने बता दी ये सारी चीजें, ठीक है. पर्सनल हिस्ट्री, ये भी आप लोगों ने सारी इंडिकेट की. फैमिली हिस्ट्री, ये भी बताई आप लोगों ने. कोई मेडिकेशंस यूज है और कोई मेडिकेशन यूज जिससे ब्लड प्रेशर हाई हो सकता है, जैसे कि स्टेरॉइड यूज है, कोई हर्बल दवाइयां तो नहीं यूज करते,
ठीक है, डॉक्टर मासूमा कह रही है डिक्रीज यूरिन आउटपुट इज ऑल्सो अ रेड फ्लैग. यस आई अग्री एब्सोल्युटली. सो मेडिकेशंस में कोई कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स या कोई हर्बल मेडिकेशंस यूज कर रहे हो, सो विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ कॉन्ट्रीब्यूटिंग फैक्टर इन हाइपरटेंशन, बताइए जी आंसर क्या है इसका. ऑल ऑफ यू, नायला ने कहा डी, तारावंती सेज डी, सब लोग डी कह रहे, सना, समर, निदा डी, व्हाट डू द अदर्स से, यास्मीन ने भी डी का, सब डी कह रहे हैं. सो यस डी इज द राइट आंसर. ठीक है, सो एलिवेटेड प्लाज्मा रेनिन एक्टिविटी इज अ कॉन्ट्रीब्यूटिंग फैक्टर इन हाइपरटेंशन. रेस्ट ऑफ द आंसर्स आर इनकरेक्ट. सो ब्लड प्रेशर मेजरमेंट कैसे करते हैं, ठीक है ना, ब्लड प्रेशर मेजरमेंट के लिए दोनों आर्म्स में प्रेशर चेक करते हैं. सबसे पहले तो याद रखें कि दोनों आर्म्स में ब्लड प्रेशर चेक करते हैं. लेट मी टेल यू अ रीसेंट केस आई सॉ. एक आर्म में एक पेशेंट का ब्लड प्रेशर 180 बाय 100 था और दूसरे आर्म में जो है ना वो 130 बाय 80 था. ठीक है, इतना ज्यादा डिफरेंस था. क्या रीजंस हो सकते हैं इतना जो है वो डिफरेंस इन ब्लड प्रेशर इन बोथ द आर्म्स, कॉक्टेशन ऑफ आयोटा, और क्या रीजंस हो सकते हैं. इस ये पेशेंट शी वाज 50 ईयर ओल्ड, यस शी हैड स्टेनोसिस, शी हैड एथेरोस्क्लेरोसिस, पेरिफेरल आर्टरी डिजीज की वजह से भी ऐसा हो सकता है. सो शी हैड एथेरोस्क्लेरोसिस इन हर आर्टरीज ऑलमोस्ट ब्लॉकिंग द आर्टरीज, जिसकी वजह से एक आर्म में प्रेशर और दूसरे आर्म के प्रेशर में इतना डिफरेंस था. तो आई गॉट हर अ सीटी एंजियोग्राम और उसमें जो है वो इनका पता चला कि इनका बहुत सिवियर किस्म का एथेरोस्क्लेरोसिस है. फातिमा, जिसमें हाई ब्लड प्रेशर होता है ना, वो हाई ब्लड प्रेशर वाले जो आर्म होता है ना उसकी रीडिंग को हम कंसिडर करते हैं. ठीक है, सो 140 इफ द डिफरेंस अगर बहुत ज्यादा आ रहा है ना आर्म्स में, तो फिर जो है वो आप हायर रीडिंग वाला लेते हैं. ठीक है फातिमा, सो दैट इज योर पॉइंट. इसके अलावा अगर 140 बाय 90 से ज्यादा आ रहा है तो फिर जो है वो एक और उसका ब्लड प्रेशर चेक करना बनता है, क्योंकि कभी कभी क्या होता है कि लोग अचानक से क्लिनिक में आते हैं, चल के आए होते हैं, जल्दी जल्दी भाग के आए होते हैं, तो फिर उनका प्रेशर हाई आ जाता है. फिर जब आप उनका 10 मिनट्स के बाद वापस से चेक करें तो वो नॉर्मल हो जाता है. तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि 5-10 मिनट पेशेंट को बिठा के आराम से सुकून से फिर उनका एक रीचेक कर लीजिए. ठीक है, सो कंफर्मेशन के लिए अगर क्लिनिक ब्लड प्रेशर जो है वो 140 बाय 90 और 180 बाय 120 के बीच है तो आप उनको घर पे ब्लड प्रेशर लेने के लिए कहें. सो दिस इज अ न्यू गाइडलाइन, ये कहती है कि आप जो है वो बजाय उसके कि बार बार उसको क्लिनिक में बुलाते रहें सेकेंड रीडिंग थर्ड रीडिंग के लिए, इट इज बेटर इफ यू अरेंज फॉर एन एम्बुलेटरी ब्लड प्रेशर मॉनिटरिंग, जिसको हॉल्टर्स मॉनिटरिंग भी कहते हैं, जो कि घर पे थ्रू आउट द डे आपके प्रेशर्स कुछ कुछ टाइम के बाद चेक हो रहे होते हैं. या फिर आप उनको कहें कि घर पे जाके आप दिन में 2 दफा ब्लड प्रेशर चेक कर लें. ठीक है, सो आई एम जस्ट गोइंग टू शो यू अ वीडियो. And you are, मैं सिर्फ आप लोगों को ब्लड प्रेशर का एक वो बता दूं कि किस तरीके से ब्लड प्रेशर जो है वो लिया जाता है. Can you all see the screen? सब लोगों को स्क्रीन नजर आ रही है? Can everybody see the screen? ठीक है, जबरदस्त. So ये this is just a part of general physical examination. So, इसमें मैंने सिर्फ ब्लड प्रेशर वाला जो है वो उसको फोकस किया है. सो यू ऑल कैन सी दिस कि ब्लड प्रेशर जनरली किस तरह से लिया जाता है. Asymmetry, of course, as I am examining both the pulses, both the radial pulses at the same time. जी जुबैर साहब, मैं आपका ब्लड प्रेशर चेक करूंगी. उसके लिए आपकी स्लीव्स जो है वो आपके मिड आर्म तक, यहाँ तक जो है वो आप प्लीज ऊपर कर लीजिएगा. तो मैं आपका मुआयना करूंगी. बिफोर एग्जामिनिंग द पेशेंट इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू सैनिटाइज योर हैंड्स एंड ऑल्सो आफ्टर फिनिशिंग ऑफ द एग्जामिनेशन सैनिटाइज योर हैंड येट अगेन एंड सैनिटाइज प्रॉपरली इन बिटवीन द वेब ऑफ योर फिंगर्स the thumbs and every part of the hand.
So this is a wall-mounted blood pressure apparatus, and you place the cuff at least 2 inches above the elbow joint. The hand should be supported like his hand is supported right now, or if there is a table in front of it, you can keep the hand on the table as well. You place your stethoscope in between the wires and a bit on the medial side. Inflate the cuff slowly, gradually up. You can go up to 180 to 200 millimeters of mercury, or even more if you think that the blood pressure could be high. Slowly start deflating the cuff. And I can hear the heart sounds now at 110 millimeters of mercury. The voice has now muffled and it's 80 millimeters of mercury. So his blood pressures are 110 by 80 millimeters of mercury. If at any point in time you miss the sounds, then you need to deflate the cuff and come back to 0 millimeters and then again reinflate, rather than inflating it from the midpoint again. Is that clear? Is that clear to all of you? Okay. So it was just a revision. Although we all know how to do a blood pressure, लेकिन कुछ छोटे छोटे points होते हैं जो हम गलती करते हैं और फिर उसकी वजह से erroneous readings आ जाती है. ठीक है. So okay. So the patient has to be sitting, right? When you take the blood pressure, कभी कभी आपको postural drop देखना पड़ता है. Yes, Dr. Ali is asking, is it necessary to remove the sleeve? Yes, Dr. Ali, पता है क्यों? क्योंकि sleeve के ऊपर जब आप अपना diaphragm रखते हैं ना stethoscope का, तो वो जो sound muffle जब होनी शुरू होती है ना, वो miss हो जाती है. क्योंकि वो एक अगर आपके पास कपड़ा आ रहा है ना ऊपर से, तो वो जो muffling है ना, वो directly skin से आपको नहीं आ रही. तो एक और उसके बीच में आप एक जो है वो media लेकर आ रहे हो, right? So the sounds थोड़ी सी ऊपर नीचे हो जाएगी. So गड़बड़ होगी reading. So, क्योंकि mercury जो है और ये wall mounted है, these are very very accurate. तो अगर आप इसकी accuracy को बरकरार रखना चाहते हैं, तो जरूर कपड़े जो है वो sleeves ऊपर करके करें. ठीक है. अगर postural drop लेना होता है आपको, so Dr. Shumaila is asking कि muffling पे जो है वो diastolic लेना है या stopping पर लेना है. So muffling पर आप ले सकते हो, और within मेरे ख्याल में एक या दो जो है वो points पे जाहिर है वो stop हो जाती है. So it doesn't make a lot of difference, you know. इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि 140 by 92 अगर आया है किसी का blood pressure, तो आपका वो 2 millimeter से management में कोई फर्क नहीं पड़ेगा. So it doesn't make a lot of difference, you see. पॉस्चुरल ड्रॉप कभी कभी पेशेंट का चेक करना पड़ता है. कब आप पॉस्चुरल ड्रॉप चेक करेंगे? कौन से पेशेंट सिम्टम्स के साथ आएगा? सो यू शुड बी चेकिंग द पॉस्चुरल ड्रॉप ऑफ द पेशेंट. कौन सा ऐसा सिम्टम होगा जब आपको, यस, अगर उसको डिजीनेस हो रही है या मल्टीपल एंटी हाइपरटेंसिव पे है, कोई सिंथपी हो जाती है, फॉल हो जाती है, ठीक है. जैसे पेशेंट आपसे कहता है मैं खड़ा होता हूं तो मुझे चक्कर आ जाते हैं, पूरा दिन जो है ना वो एक निढालपन सा रहता है, स्लीपी पेशेंट रहता है, डाउन रहता है, और फिर प्रेशर्स आप चेक करते हैं उसके तो 90/50, 90/60 आते हैं, तो फिर उसमें आप पोस्चुरल ड्रॉप चेक कर लें. अगर हाइपरटेंसिव पेशेंट के 100/60 आते हैं, तो उसमें भी आप पोस्चुरल ड्रॉप चेक कर लें, क्योंकि हो सकता है कि अगर उसके बैठे हुए 100/60 आ रहे हैं, तो फिर जब वो एकदम से खड़ा होता हो तो वो मजीद ड्रॉप हो जाते हो, और उसको चक्कर ना भी आते हो लेकिन गिरने का खतरा तो बढ़ जाता है ना, फॉल का रिस्क तो बढ़ जाता है. सो पोस्चुरल ड्रॉप चेक करते हैं. व्हेन यू आस्क द पेशेंट, यू व्हेन यू टेक द ब्लड प्रेशर ऑफ द पेशेंट व्हाइल सिटिंग, एंड देन उसको खड़ा करते हैं, 30 सेकंड्स तक वेट करते हैं, यू रीचेक द ब्लड प्रेशर, और अगर 20 मिलीमीटर्स सिस्टोलिक प्रेशर जो है वो ड्रॉप होता है, या फिर 10 मिलीमीटर्स डायस्टोलिक प्रेशर ड्रॉप होता है, दैट इज अ सिग्निफिकेंट पोस्चुरल ड्रॉप. ठीक है. एग्जामिनेशन में और क्या क्या देखेंगे?
ब्लड प्रेशर देख लिया दोनों आर्म्स में, चले ऑर्थोस्टैटिक हाइपरटेंशन के लिए पेशेंट को देख लिया, पोस्टुरल ड्रॉप देख लिया, और क्या देखा आपने एग्जामिनेशन में? एक पेशेंट, दिस इज द सेम पेशेंट 150-80 के प्रेशर के साथ, सिटिंग पोजिशन में समरीन चेक कर लीजिए, पल्सेस देख ली, ओके, पेपिलेडीमा अगर आपके पास जो है वो फंडोस्कोप है तो पेपिलेडीमा देख लिया, पीडल एडीमा देख लिया, चेस्ट ऑस्कल्टेशन में लंग बेसिस देख लिए, फोर रीजन्स में हार्ट साउंड देख लिए, जेवीपी देख ली, दैट्स राइट, एनीथिंग एल्स यू वुड लाइक टू सी? अभी हमने कहा था टैकीकार्डिया, हाइपरटेंशन और वेट लॉस के साथ एक और चीज जो जहन में आनी चाहिए और एग्जामिन भी करनी चाहिए पेशेंट का, प्रोप्टोसिस की जगह बेहतर है कि प्रोप्टोसिस तो वैसे ही नजर आ जाता है ना, थायराइड को एग्जामिन कर लीजिए, ठीक है? सो थायराइड एग्जामिन कर लीजिए, पल्सेस देख लीजिए, और इसके अलावा वाइटल्स में और क्या देखेंगे? BMI देख लीजिए, बॉडी मास इंडेक्स देख लीजिए, ठीक है? सो सी इफ द पेशेंट इज नॉट ओबीस, राइट? सो सारे रिस्क फैक्टर्स को आपने देखना है. सो ब्लड प्रेशर इन बोथ हैंड्स, पल्सेस, BMI, ऑप्टिक फंडाई, ऑस्कल्टेशन, ब्रुईज देख लीजिए, कैरोटिड ब्रुई, रीनल ब्रुई, फिमोरल ब्रुई, ठीक है? रीनल या फिमोरल में से कोई एक चीज देख लीजिए, रीनल ब्रुई, कैरोटिड ब्रुई, ठीक है? पैल्पेशन ऑफ द थायराइड ग्लैंड, हार्ट ऑस्कल्टेशन, लंग बेसिस, और एग्जामिनेशन ऑफ द एब्डोमेन फॉर एनी एनलार्ज किडनीज, मैसेस, डिस्टेंडेड यूरिनरी ब्लैडर, कोई एबनॉर्मल एओर्टिक पल्सेशन, ठीक है? एंड पैल्पेशन ऑफ द लोअर एक्सट्रीमिटीज फॉर एडीमा एंड पल्सेस. तो एक हाइपरटेंशन के पेशेंट का दिस इज द कॉम्प्रिहेंसिव एग्जामिनेशन, फोकस्ड एग्जामिनेशन ऑफ अ पेशेंट कमिंग टू यू विद हाइपरटेंशन, ठीक है? दिस शुड बी इनफ. न्यूरोलॉजिकल असेसमेंट यू वुड ओनली डू इफ इंडिकेटेड, अगर पेशेंट को कोई वीकनेस है तो फिर आप जो है वो न्यूरोलॉजिकल असेसमेंट करेंगे, वरना नहीं करेंगे. सेकेंडली, एक और चीज जो हमने रेड फ्लैग्स में जिसके बारे में बात नहीं की, अगर पेशेंट को कोई वीकनेस हो, मोटर वीकनेस हो या सेंसरी जो है वो वीकनेस हो, तो फिर आप, दैट इज ऑल्सो अ रेड फ्लैग फॉर अ पेशेंट हु हैज कम टू यू विद हाई ब्लड प्रेशर. इन लोगों की आप न्यूरोलॉजिकल असेसमेंट जरूर करेंगे, ठीक है डॉक्टर रतन? गॉट इट? सो इन्वेस्टिगेशंस क्या क्या कराएंगे भाई इसी पेशेंट की? 150-80 का प्रेशर है, आपके पास आए हैं, कोई सिम्टम्स नहीं है इनको, एग्जामिनेशन इज अनरिमार्केबल, लेट्स से. सो इन्वेस्टिगेशंस क्या करवाएंगे एक हाइपरटेंशन के पेशेंट की? UCE, यूरिया क्रिएटिनिन. बेटा यूरिया करा के क्या करोगे? यू हैव टू बी वेरी स्पेसिफिक. देखिए, अब आप फैमिली फिजिशियंस बन गए हैं ना, अब आप जो है वो दूसरा कोई स्पेशलिस्ट नहीं है, अब आपने कॉस्ट इफेक्टिवनेस की बात हो रही है. सो उम्मे एमन आपने कहा सीरम इलेक्ट्रोलाइट्स, तो डू यू वॉन्ट सोडियम, पोटेशियम, क्लोराइड एंड बाइकार्ब? वॉट आर यू गोइंग टू डू विथ क्लोराइड एंड बाइकार्ब? आपको पता है क्लोराइड के भी पैसे लगते हैं, बाइकार्ब के भी पैसे लगते हैं. अगर आप सोडियम पोटेशियम कराएंगे तो आधे पैसे लगेंगे, बजाय इसके कि क्लोराइड बाइकार्ब भी करवाएं. तो जो चीजें इंपॉर्टेंट नहीं है ना, उनको छोड़ दिया करें, वो मत कराया करें. कोई ना कोई पे कर रहा होता है, पेशेंट नहीं, अगर फ्री में भी आप करवा रहे हैं तब भी somebody is paying for it, a donor is paying for it, ठीक है? कोई ना कोई पे कर रहा है उसके लिए. सो रीनल फंक्शन टेस्ट भी मत कहिए, मुझे स्पेसिफिकली बताइए क्या कराएंगे. लिपिड प्रोफाइल में शहर बानो, डू यू नीड सीरम VLDL? VLDL को देख के आपको क्या हासिल होता है ना? तो अब जरा सा ना, अब जल्दी से फैमिली फिजिशियंस, जनरल फिजिशियंस बन जाइए और अपने पेशेंट्स की कॉस्ट अफेक्टिव टेस्ट करवाइए. BUN करा के क्या मिलेगा? मेमन अगर सिर्फ क्रिएटिनिन करा ले तो नहीं चलेगा. हाउ इज BUN इंपॉर्टेंट? मे बी इट्स नॉट इम्पॉर्टेंट, है ना? EGFR, यस, EGFR कर लेंगे. ACR, एल्ब्यूमिन क्रिएटिनिन रेशियो जिसको कहते हैं वो, या फिर यूरिन माइक्रोएल्ब्यूमिन. तो या तो ACR करा लीजिए या यूरिन माइक्रोएल्ब्यूमिन करा लें. LDL एंड TG शुड बी ओके, ठीक है? सो देखिए, ये सब शुगर की तो कोई बात ही नहीं कर रहा यहाँ पर, है ना? सो एक ब्लड शुगर करवा लीजिए, FPS करवा लें या HbA1c करा लें, ठीक है? की थी हमाइला, ओके, आई मिस्ड इट. लिपिड प्रोफाइल में LDL ट्राइग्लिसराइड करवा लीजिए, यूरिक एसिड करवा लीजिए, ठीक है? हीमोग्लोबिन करवा लीजिए. कभी कभी हाइपरटेंशन इज एसोसिएटेड विथ
पॉलीसाइथीमिया, ठीक है, पॉलीसाइथीमिया के साथ हाइपरटेंशन एसोसिएटेड होता है। कभी कभी अगर किसी को क्रॉनिक रीनल फेलियर हो तो उसमें एनीमिया आपको मिल सकता है, इसीलिए हीमोग्लोबिन करा रहे हैं। यूरिक एसिड बेटा अक्सर हाइपरटेंशन, हाइपरइंसुलिनीमिया में हाइपर यूरिसीमिया भी होता है, ठीक है। सो अगर यूरिक एसिड हाई आता है तो मे बी यू कैन एडवाइज द पेशेंट टू रिड्यूस द अमाउंट ऑफ मीट इन द डाइट, और अगर यूरिक एसिड 9 से ज्यादा आता है तो फिर आपको यूरिक एसिड को ट्रीट करना चाहिए। अगर 9 से कम होता है तो ट्रीट करने की जरूरत नहीं होती, ठीक है। ईसीजी कराएंगे, ईसीजी तो किसी ने नहीं कहा, कोई है क्लेम करने वाला, मैंने कहा था ईसीजी, ईसीजी किसी ने नहीं कहा था, यू डिड कायनात, अच्छा ठीक है आई मिस्ड इट, ईसीजी कहा था, ओके। एंड क्रिएटिनिन एंड पोटेशियम, ठीक है। पोटेशियम क्यों करवा रहे हैं हमाइला, अगर पेशेंट हाई रिस्क है, आप पूछ रहे हो कि FBS करवाएंगे या HbA1c, अगर पेशेंट ऑलरेडी प्री डायबिटिक है सो मे बी यू शुड गेट द HbA1c डन। अगर पेशेंट यंग है, कभी भी टेस्ट नहीं हुआ है, पहली दफा कराने जा रहे हैं, FBS शुड बी अ गुड स्क्रीनिंग टेस्ट। सो इट डिपेंड्स कि पेशेंट जो है वो उसकी उसकी क्या वो है, ठीक है। अगर बहुत स्ट्रॉन्ग फैमिली हिस्ट्री है, ऑलरेडी पहले कभी प्री डायबिटिक रहा है, HbA1c करवा, ठीक है। सो पोटेशियम जो है वो क्यों करवा रहे हैं हम, व्हाई डू वी गेट अ पोटेशियम, क्योंकि अगर पेशेंट को कौन सी दवा शुरू करेंगे तो हाइपरकैलेमिया का जो है वो थोड़ा सा रिस्क बढ़ जाता है, एस इनहिबिटर्स एंड एआरबी आल्सो, ठीक है। यास्मीन आई ऑलरेडी सेड व्हाई इज हाइपरटेंशन रिलेटेड टू हीमोग्लोबिन, पॉलीसाइथीमिया में हाइपरटेंशन होता है और क्रॉनिक रीनल फेलियर इज एसोसिएटेड विद हाइपरटेंशन जिसमें एनीमिया हो सकता है, ठीक है। लूप डायुरेटिक्स में तो हाइपोकलीमिया होता है ना, एस इनहिबिटर्स जनरली जो कॉमनली यूज्ड हमारे एंटी हाइपरटेंसिव होते हैं उसमें हाइपरकलीमिया होता है, ठीक है। सो इन्वेस्टिगेशंस हम क्या क्या ऑर्डर करेंगे, सो ये आपको जो है वो सारी जो टेस्ट है और उसके साथ जो जो हमने उसकी जस्टिफिकेशन की कि ये वाला टेस्ट क्यों कराएंगे, ये वाला टेस्ट क्यों कराएंगे, ये सारी जस्टिफिकेशंस है विच वी ऑलरेडी डिस्कस्ड, ठीक है। पोटेशियम स्पेरिंग डायूरेटिक लाइक लेजोराइड से भी हाइपरकैलेमिया होता है वीरिंग, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि हम यूजुअली यूज नहीं करते ना, तो हाइपरटेंशन में स्पायरोमाइड तो बड़ा आगे जाके आता है। अगर किसी को हाइपोकैलेमिया हो रहा हो डायूरेटिक से तो बात की बात है ना, स्पायरोमाइड को फर्स्ट लाइन तो नहीं है, तो इस वजह से पोटेशियम कराने की मेन रीजन है कि एस इनहिबिटर स्टार्ट करने से पहले इट इज अ गुड आइडिया टू गेट अ पोटेशियम लेवल डन, ठीक है। सो ये जो है वो सारी हमारी जस्टिफिकेशन है विच वी ऑलरेडी डिस्कस्ड। सो व्हाट डू यू सी इन दिस ईसीजी, लेट्स से कि यही पेशेंट का जो है वो ईसीजी है और इसमें जो है वो आपको क्या नजर आ रहा है, मुझे एबनॉर्मलिटी बताइए। आई नो कि हम लोग कार्डियोलॉजिस्ट नहीं है, वी कैन नॉट रीड ईसीजीज, बट मुझे आप ये बताइए कि इसमें एबनॉर्मलिटी इन टर्म्स ऑफ PQRS कॉम्प्लेक्स में जो कि ऊपर नॉर्मल आपके पास नजर आ रहा है, इस नॉर्मल से हट के इसमें क्या आपको नजर आ रहा है। ST एलिवेशन महरुख और अरीबा को कहाँ नजर आ रही है बेटा, LEAD 2 LEAD 3 में आ रही है नजर, ओके। दिस इज नॉट अ सिग्निफिकेंट ST एलिवेशन क्योंकि ये जो है वो कॉन्वेक्स नहीं है, बट ओके। इसके अलावा अगर यही पेशेंट का लेट से ECG है और इसको कोई चेस्ट पेन भी नहीं हो रहा, तो उम्मे एमन कह रही है कि लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी इनको नजर आ रही है। सो एमन आपको पता है लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी का क्या क्राइटेरिया होता है, दिस इज द क्राइटेरिया, डीपेस्ट S वेव इन लीड V1 और V2 प्लस टॉलेस्ट आर वेव इन लीड 5 एंड लीड 6 अगर मोर देन इक्वल टू 35 हो, ठीक है। सो लेट सी, डीपेस्ट S इन V1 एंड V2 प्लस टॉलेस्ट R इन V5 V6, लेट्स गो बैक, ठीक है। अब डीपेस्ट जो है वो S इन V1 एंड V2, ठीक है। तो V2 में ये V2 वाली S काफी बड़ी है, तो इसके जरा अगर आप काउंट करें बिग बॉक्सेस तो कितने हो रहे हैं, 1 2 3 4 5 6 7, तकरीबन 7 बिग बॉक्सेस है, ठीक है। 7 बिग बॉक्सेस है S वेव के V2 में, विच मींस के कितना हो गया, ये कितने हो गए टोटल 7 बिग बॉक्सेस, 7 × 5 कर लीजिए तो 35 तो यही हो गए। तो अब तो मेरे ख्याल में आपको जो है R को ऐड करने की भी जरूरत नहीं है क्योंकि यही 35 हो गए।
अगर आप आर को भी ऐड कर दें तो वी फाइव और वी सिक्स में ये वाली आर वेव है, ठीक है, तो ये क्यू आर ये ऊपर वाली वेव है, तो 1, 2, 3, 4 and 5 बॉक्सेस, तो ये 5 बॉक्सेस को आप जो है वो मजीद 35 के अंदर ऐड कर लें तो ये हो गए तकरीबन 60 स्क्वायर्स हो गए, ठीक है, सो मोर देन मतलब 60 हो गए, तो ये तो है ही है LVH, वरना अदरवाइज व्हाट इज द क्राइटेरिया, डीपेस्ट एस इन V1 और V2 प्लस टॉलेस्ट आर इन V5 एंड V6 मोर देन इक्वल टू 35, ठीक है ना, सबको समझ आया ये वाला क्राइटेरिया याद रख सकेंगे, डीपेस्ट एस इन V1 V2 प्लस टॉलेस्ट आर इन V5 V6 ये याद रख सकेंगे सब लोग LVH के लिए, इज इट इजी टू अंडरस्टैंड everybody, so now you know that this patient probably has chronic hypertension because he has a left ventricular hypertrophy. Deepest S in V1, V2, तो ये S को अगर आप एक big box जो है ना वो उसमें 5 squares होते हैं ना, तो ये अगर आप big boxes count करें तो ये 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 big boxes हैं. तो 7 बिग बॉक्सेस का मतलब है 7 मल्टीप्लाइड बाय 5 इज इक्वल्स टू 35 स्मॉल बॉक्सेस, ठीक है, 35 स्मॉल बॉक्सेस, तो ये 35 तो यही हो गया, आर भी इसमें ऐड कर दें तो मिला के 60 हो जाते हैं, ठीक है, सो 35, ठीक है ना, सो वी ऑलरेडी सीन दिस, ये हमने अभी ये किया हमने LVH. So echo and carotid dopplers may have prognostic implications, लेकिन generally routinely recommended नहीं है patient with hypertension में, ठीक है? So if a patient comes to you with hypertension, सबका echo कराना जरूरी नहीं है, सबके carotid dopplers कराने जरूरी नहीं है, unless shortness of breath हो रही हो, अगर shortness of breath है, तो फिर आप echo करा सकते हैं to see if the patient has congestive cardiac failure. अदरवाइज हाइपरटेंशन के पेशेंट में एको कराने की नीड जनरली नहीं होती है, ठीक है. हाउ वुड यू डायग्नोज ब्लड प्रेशर, क्लिनिक ब्लड प्रेशर 140/90, ठीक है, या उससे ज्यादा, और जो घर पे लोग ब्लड प्रेशर चेक करते हैं ना, तो अगर उन्होंने लेट से के पूरे हफ्ते में रोजाना एक मरतबा ब्लड प्रेशर चेक किया, या 4-5 दिन उन्होंने दिन में 2 मरतबा ब्लड प्रेशर चेक किए, तो अगर उसकी एवरेज रीडिंग 135/85 से ज्यादा है तो हम हाइपरटेंशन डायग्नोज करते हैं, या फिर क्लिनिक के ब्लड प्रेशर की रीडिंग जो है वो 140/90 या उससे ज्यादा है, नॉट ओनली ऑन वन ओकेजन बट ऑन मल्टीपल ओकेजन्स, मोर देन वन ओकेजन, ठीक है. सो घर के ब्लड प्रेशर की रीडिंग्स जो है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि क्लिनिक के ब्लड प्रेशर अक्सर लोगों के रेज आते हैं. मेरे पास कितने ऐसे पेशेंट हैं जो जब भी घर पे प्रेशर चेक करते हैं उनका 120/80, 120/70 आता है, और जब भी वो क्लिनिक में आते हैं 150/160 से कम उनका आता ही नहीं है. डज दैट मीन दे शुड बी ऑन एन एंटी हाइपरटेंसिव? Of course not. They should not be on an antihypertensive क्योंकि वो क्लिनिक में आके प्रेशर उनका बढ़ता है. Actually they are not hypertensive. इसको क्या कहते हैं? White coat hypertension. जिनका क्लिनिक में आके प्रेशर बढ़ जाता है. ऐसे हमारे जो उसमें ना बहुत सारे ऐसे लोग हैं. I must tell you, मुझे नहीं पता बाहर जो है वो white coat hypertension की क्या prevalence है, but here it is very high. क्योंकि यहाँ लोगों को डॉक्टर को देख के ही ना मतलब एक अजीब डर सी घबराहट सी होती है कि पता नहीं डॉक्टर उनके साथ क्या कर देगा, यू नो. सो इट्स मिसट्रस्ट ऑन डॉक्टर्स एंड वी आर रिस्पॉन्सिबल फॉर इट. आई थिंक हम लोग जो है इट इज अस हु हैव क्रिएटेड दिस मिसट्रस्ट. सो ब्लड प्रेशर में जो है वो अगर आप एक दफा प्रेशर लेते हैं ज्यादा आता है तो फिर 2-3 मिनट के बाद वापस से एक प्रेशर की रीडिंग आप आराम से बैठ के ले सकते हैं, ठीक है. और इसमें आइडियली घर में जो ब्लड प्रेशर जो रीडिंग होती है वो दिन में 2 मरतबा की जाती है, लेकिन तकरीबन फॉर अ वीक, ठीक है, एक हफ्ते के लिए दिन में 1 या 2 मरतबा अपने ब्लड प्रेशर को चेक करें, और अगर उसके एवरेजेस 135/85 से ज्यादा आते हैं तो उसका मतलब है कि हाइपरटेंशन डायग्नोज हो गया है, ठीक है. डॉक्टर नासिर कह रहे हैं लोगों के दिमाग में ये भी होता है कि डॉक्टर बीमारी निकाल लेगा, यू नो, नहीं भी, हमको बीमारी नहीं है लेकिन डॉक्टर निकाल लेगा, वही एंग्जाइटी होती है जिसकी वजह से यू नो दे आर अनएबल टू रिलैक्स. सो काउंसलिंग,
हमारे यहाँ पर हाइपरटेंशन के जो जो मिथ्स है ना, उन सब की काउंसलिंग आपको करनी पड़ेगी। पहला मिथ क्या है बताइए, क्या क्या मिथ्स है लोगों के दिमाग में हाइपरटेंशन के बारे में, जिसकी काउंसलिंग फिर आपको अब करनी पड़ेगी। यहाँ पे क्या क्या सोचते हैं लोग ब्लड प्रेशर के बारे में, एक तो ये कि मुझे कोई सिम्टम नहीं है, मुझे कोई तकलीफ नहीं है, इसका मतलब है मुझे प्रेशर नहीं है, मुझे आई डोंट हैव एनी सिम्टम सो आई कैन नॉट हैव ब्लड प्रेशर, और अगर सिम्टम होगा तो मैं दवाई लूंगी, अगर सिम्टम नहीं होगा तो मैं दवाई नहीं लूंगी। दवाई क्या सारी जिंदगी खानी पड़ेगी, दवाई को मैं छोड़ दूं अगर मेरा ब्लड प्रेशर ठीक हो जाए तो, ये सवाल होता है। क्या मुझे ब्लड प्रेशर की दवाई की आदत हो जाएगी, और अगर मैं ब्लड प्रेशर की फिर दवाई छोड़ना भी चाहूं तो नहीं छोड़ पाऊंगी, है ना, यही सारे सवाल होते हैं ना। सो ये ना पहले से ही आपको ना ये सवालों की काउंसलिंग करनी पड़ेगी कि ब्लड प्रेशर एक ऐसा मर्ज है जो कि मौरूसी है, ता हयात रहने वाला है, जब तक आप ब्लड प्रेशर की दवा खाते रहेंगे आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहेगा, जब आप ब्लड प्रेशर की दवा बंद कर देंगे आपका ब्लड प्रेशर अनकंट्रोल्ड हो जाएगा और आपके आज़ा को नुकसान पहुंचाएगा, जिसमें आपके आंखों को नुकसान पहुंच सकता है, आपके दिल को नुकसान पहुंच सकता है, आपके गुर्दों को नुकसान पहुंच सकता है, आपके पैरों को नुकसान पहुंच सकता है। और इसलिए आपको ब्लड प्रेशर की दवाई रोज़ाना खाना ज़रूरी है, और ब्लड प्रेशर अगर नॉर्मल हो तब भी दवा नहीं बंद करनी है, और रोजाना एक मर्तबा अपनी दवा उस तरह से खानी है जैसे कि आप नमाज के लिए याद रखते हैं वैसे जो है वो खाना खाना नहीं भूलते हैं, वैसे दवा भी नहीं भूलेंगे। देखिए मुझे रट गया है, मैं इतनी दफा रिपीट करती हूँ अपने पेशेंट्स को यही बात कि इट्स लाइक सॉर्ट ऑफ ना, एक लगता है कि टेप रिकॉर्डर की तरह से चल रहा है ना, हकीमी दवा ले ले तो यू नो, सो यू हैव टू टेल देम कि देखिए हकीमी दवा में हमें नहीं पता क्या होता है, इसीलिए बेहतर ये है कि आप जो है वो ये एलोपैथिक दवाएं लें कि कम से कम हमें पता है कि इसके अंदर क्या है और इसके क्या अफेक्ट है। ठीक है, अगर आप दवा लेते रहेंगे तो गुर्दे खराब नहीं होंगे डॉक्टर अली, अगर आप दवा बंद कर देंगे तो गुर्दे खराब हो जाएंगे क्योंकि प्रेशर हाई हो जाएगा। बिल्कुल सही है। और क्या मेरा ब्लड प्रेशर हमेशा के लिए ठीक हो सकता है, तो मैं ये कहती हूँ ऐसा हो सकता है अगर आप अपना वजन कम कर लें। तो जो लोग वजन ज्यादा होते हैं ना, तो मैं उनसे कहती हूँ अगर आपने 5 से 7 kg वजन कम कर लिया तो आपका ब्लड प्रेशर पॉसिबल है कि नॉर्मल हो जाए। मैं कसम नहीं खाती क्योंकि जरूरी नहीं है, लेकिन हो जाता है, मैं आपको सही बताऊं। सो यू कैन गिव देम होप बाय सेइंग कि हो सकता है आपको दवाओं की जरूरत ना पड़े अगर आप 5 से 7 kg वजन अपना कम कर सके तो। ठीक है, तो मैं वादा तो नहीं करती लेकिन ऐसा पॉसिबल जरूर है, मैंने देखा है कि पेशेंट्स को दवाइयां बंद करनी पड़ती है अगर उनका वजन कम हो जाए। अब इसमें एक और फायदा आपका ये कि वजन कम होगा नहीं तो जो है वो बार बार वो आपसे पूछेंगे नहीं कि हम दवा बंद कर दें या नहीं, क्योंकि लोग कितने लोग ऐसे हैं जो वजन कम एक्चुअली करते हैं, है ना। तो ये एक पेशेंट के बारे में बता रहे हैं कि जो है वो डॉक्टर मेरी बात नहीं मानी और फिर ECG करवाया, एंजियोग्राफी कराई, ETT कराया और कार्डियोवैस्कुलर डिजीज हो गई लेकिन मेरी बात नहीं मानी, ब्लड प्रेशर कंट्रोल नहीं किया। दैट इज सो ट्रू। ठीक है, तो सबसे पहले तो काउंसलिंग और मिथ जो है वो लोगों के क्लियर करें। डॉक्टर कायनात पूछ रही है व्हेन टू स्टॉप मेडिसिन एंड हाउ डू वी डिसाइड। सो देखिए कायनात, अगर एक ब्लड प्रेशर हाइपरटेंसिव पेशेंट है, उसने बहुत अच्छा फिजिकल एक्टिविटी स्टार्ट कर दी है, अपना जो है वो डाइट का भी ख्याल कर रहे हैं, वजन भी कम हो रहा है, आपने उनको एंटी हाइपरटेंसिव फॉर एग्जांपल शुरू की हुई है, प्रेशर्स उनके 160/90 रहते थे, 150/90 रहते थे, अब उनके ब्लड प्रेशर जो है ना वो 110/70 कभी 100/60 रहने लग गए हैं। So you can think about stopping medications. ठीक है, 100/60 के ब्लड प्रेशर पे इट इज क्वाइट पॉसिबल कि अगर आप बंद भी कर दें तो उनके 130/80 तक आए, उससे ज्यादा ना जाए। ठीक है, सो इट इज योर डिसीशन, बट उसको स्लोली बंद करें। एकदम से अगर दो डुअल थेरेपी पे तो दोनों की दोनों दवा मत बंद कर दें, एक बंद करके देखें, उसके बाद जो है वो देखें प्रेशर्स को मॉनिटर करते रहे, स्लोली ग्रेजुअली उनकी दवाइयों को कम करना शुरू करें अगर प्रेशर्स लोअर साइड पे रहने लगते हैं। ठीक है, यस, सो देयर इज यास्मीन कह रही है देयर इज अ 78-year-old पेशेंट और वो हाइपरटेंशन की दवाइयां लेते थे और अब जब वो दवाई लेते हैं तो हाइपोटेंसिव हो जाते हैं। सो यस इट इज पॉसिबल अगर वक्त के साथ साथ आपका वजन और फैट बॉडी में कम हो गया हो ना, और फिर आपकी उससे पेरिफेरल रेजिस्टेंस कम हो जाती है, तो जो वैस्कुलर रेजिस्टेंस है ना आपकी, वो आपकी कम हो जाती है खुद ब खुद।
तो अगर वो खुद ब खुद कम हो गई है बिकॉज ऑफ वेट रिडक्शन या बिकॉज ऑफ वेरियस फैक्टर्स, तो फिर पॉसिबिलिटी है कि दवाइयों की जरूरत अब आपको नहीं पड़ रही है. ठीक है, सो इट इज पॉसिबल के वेट रिडक्शन एंड लेस ईटिंग डाइट कम हो गई है आपकी, पॉसिबल है, बिल्कुल पॉसिबल है. ठीक है, सो यू नीड टू मेक देम अंडरस्टैंड कि अगर आपको अलामतें नहीं भी हो रही है तब भी पॉसिबिलिटी है कि आपका ब्लड प्रेशर हाई हो जाता हो और आपको पता ना चलता हो. ऐसे कितने पेशेंट्स हमारे पास आते हैं, प्रेशर चेक करो 220-120 के होते हैं और वो कहते हैं हमें पता ही नहीं है. ठीक है, उनको पता ही नहीं होता है, उनको कोई सिम्टम्स ही नहीं हो रहे होते. दैट डजंट मीन दैट देयर ब्लड प्रेशर डज नॉट नीड ट्रीटमेंट. ठीक है, सो एसिम्टोमैटिक पेशेंट. एंड सिमिलरली कुछ पेशेंट्स को सिम्टम्स हो रहे होते हैं, सर में दर्द, गर्दन में दर्द, जिस्मानी दर्द हो रहे होते हैं डिप्रेशन एंग्जाइटी की वजह से, और बेचारों को एंटी हाइपरटेंसिव पे डाल दिया जाता है क्योंकि जब वो क्लिनिक में आते हैं एंशियस होते हैं, व्हाइट कोट हाइपरटेंशन हो रहा होता है, उनको ब्लड प्रेशर हाई आता है और उनको एंटी हाइपरटेंसिव पे डाल दिया जाता है. उससे उनके सिम्टम्स तो कम नहीं होते हैं, लेकिन होता ही है कि जब वो घर जाते हैं और आराम से सुकून से बैठे होते हैं तो प्रेशर ड्रॉप हो जाते हैं उनके, क्योंकि दे डोंट हैव हाइपरटेंशन. तो एज जनरल प्रैक्टिशनर्स इन चीजों का ख्याल किया करें. नॉन फार्माकोलॉजिकल में क्या बताएंगे जी, काउंसलिंग के अलावा नॉन फार्माकोलॉजिकल में समबडी सेड डाइट्री सॉल्ट रिस्ट्रिक्शन, किसी ने फिजिकल एक्टिविटी का कहा, लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन, लो सोडियम डाइट, स्मोकिंग सेसेशन अगर लेते हैं तो, ठीक है ना, और लो सॉल्ट एंड लो फैट डाइट. ठीक है, सो जनरली आप ये कहेंगे. ठीक है, रिड्यूस वेट अगर ओबीस है एंड टेल देम अबाउट कंप्लायंस एंड फॉलो देम अप. ठीक है, वेरी गुड, वॉक 5 days a week at least. ठीक है, सो नॉन फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट, ऑफकोर्स ये हम एज जनरल प्रैक्टिशनर सारे पेशेंट्स को नॉन फार्माकोलॉजिकल का जरूर बताते हैं. ठीक है, कमिंग टू फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट. ठीक है, सो डैश डाइट इज अ स्पेसिफिक डाइट जो कि हाइपरटेंशन में दी जाती है, उसमें वही है डॉक्टर सादिया, लो जो है वो सॉल्ट एंड लो फैट एंड लो, मतलब कार्बोहाइड्रेट्स भी बहुत एक्सट्रीम, ज्यादा कार्बोहाइड्रेट्स भी नहीं, और फिजिकल एक्टिविटी, ये सब चीजें जो है वो ब्लड प्रेशर के नॉन फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट है. ठीक है, सो सॉल्ट अलाउंस पर डे अराउंड आप कहते हैं कि 1 teaspoon जो है वो आपका नमक पूरे दिन में. ठीक है, 1 teaspoon नमक, तो जितने भी खाने वाने में आपने जितना भी डाला हुआ है उससे ज्यादा एक्सीड नहीं करना चाहिए. तो व्हाट आई वुड टेल देम कि अगर आप जैसे एग खा रहे हैं तो उसमें ऊपर से नमक डाल के मत खाएं. ठीक है, जो खाने में आपके डल रहा है वो डल रहा है, उस पर भी जरा हाथ हल्का रखें और जो है वो ऊपर से ना डालें. So this is a very easy classification according to the NICE guidelines 2019. इसमें stage 1 hypertension है, stage 2 है और stage 3 है. ठीक है, stage 3 is also known as severe hypertension. ठीक है, और stage 1 में क्या है, 140 से 159 systolic और 90 से 99 diastolic. ठीक है, फिर stage 2 थोड़ा सा ऊपर आ जाए, 160 से लेके 180 और 100 से लेके 120, ये स्टेज 2 हो गया. और सिवियर हाइपरटेंशन हो गया अबव 180 एंड अबव 120 डायस्टोलिक. ठीक है, अबव 180 सिस्टोलिक एंड अबव 120 डायस्टोलिक. दिस इज अ वेरी इजी क्लासिफिकेशन टू रिमेंबर, स्टेज 1, स्टेज 2 एंड स्टेज 3. ठीक है ना, आसान है. पहले वाले में 10 का है 2020 का है 140 टू 159, और दूसरे में भी 20 मिलीमीटर्स का सिस्टोलिक का डिफरेंस है, 160 टू 180 है. ठीक है, और थर्ड एनीथिंग अबव 180, राइट. इस तरीके से इसको याद रख लें और जो है वो याद रहेगी है, ना भी रहे इससे इतना फर्क नहीं पड़ता. व्हाट इज इंपॉर्टेंट इज कि किन लोगों को क्या ट्रीटमेंट आपने देनी है, किस तरह से ट्रीट करना है. ठीक है, इट इज नॉट कि आपका सारा का सारा मैनेजमेंट इन स्टेजेस पे बेस्ड नहीं होता है. ठीक है, स्टेज 3 जो हाइपरटेंशन होता है उसमें एक तो ये कि सिवियर हाइपरटेंशन उसको इसीलिए कहते हैं क्योंकि उसमें टारगेट ऑर्गन डैमेज भी होता है. ठीक है, यूजुअली उसमें टारगेट ऑर्गन डैमेज अगर होगा
अगर 150 और 80 के ब्लड प्रेशर पे भी टारगेट ऑर्गन डैमेज होगा तो दैट इज सिवियर हाइपरटेंशन। ठीक है, अब जैसे कि ये पेशेंट था 150/90 के ब्लड प्रेशर के साथ था हमारा जो केस हमने देखा, लेकिन अगर इसके ईसीजी में लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी आ रही है तो इसका मतलब है कि ही इज सफरिंग फ्रॉम अ टारगेट ऑर्गन डैमेज। ठीक है, इसको टारगेट ऑर्गन डैमेज तो हो रहा है तो इसका मतलब है ही हैज हाइपरटेंशन सिवियर इनफ टू नीड ट्रीटमेंट एंड गुड कंट्रोल। ठीक है ना, सो कोई भी किडनी आई हार्ट पे असर हो गया इसका मतलब है कि उसको ट्रीटमेंट की जरूरत है। सो इफ पेशेंट हैज सिवियर हाइपरटेंशन, अगर आपके पास कोई सिवियर हाइपरटेंशन का पेशेंट आता है लेकिन उसको कोई सिम्टम्स नहीं होते हैं तो उसको ट्रीट करने की जरूरत नहीं होती है। फौरी तौर पर आपको उसको एडमिट करने की, उसको इमरजेंसी में भेजने की जरूरत नहीं है, आप फौरन उसका जो है वो टारगेट ऑर्गन डैमेज के लिए उसकी स्क्रीनिंग करवाइए और उसको एज सून एज पॉसिबल बुलाइए। इफ यू वांट यू कैन आल्सो स्टार्ट देम ऑन एन एंटी हाइपरटेंसिव ऑन द सेम डे। ठीक है, उसी दिन ब्लड प्रेशर की दवाइयां स्टार्ट करिए और उसको जो है वो टेस्ट करवा के विद इन अ डे और टू बुलवा लें। ठीक है, दैट इज द पॉइंट। तो अगर कोई पेशेंट जो है वो 180 के प्रेशर के साथ आता है तो उसको लिटा के लेसिक्स के इंजेक्शंस नहीं लगाने हैं, उसको सबलिंगुअल कैपोटिन नहीं देनी है। सबलिंगुअल कैपोटिन की कोई इंडिकेशन प्राइमरी केयर में नहीं बनती है। ठीक है, कोई भी प्रेशर के साथ आए, हाई प्रेशर के साथ, उसको जबान के नीचे कैपोटिन मत रखवाया करें। इट इज नॉट इंडिकेटेड, इट कैन कॉज हार्म and not benefit. Remember this. I'm going to come back to this. सही है? अगर target organ damage निकल के आता है, जैसे आपने ECG कराया, left ventricular hypertrophy निकल के आई, आपने creatinine करवाया, 1.5 उससे ऊपर आ गया आपका, या फिर जो है वो आई में कोई visual changes भी है patient को, foreign आप उसको anti-hypertensive start करके और आप उसको early referral कर दें। अगेन इन पेशेंट्स को इमिजिएटली एडमिट करने की जरूरत नहीं होती है। एडमिट्स आप सिर्फ उस वक्त करते हैं जब ऑनगोइंग कोई प्रॉब्लम हो, जैसे ऑनगोइंग स्कीमिया, किसी को चेस्ट पेन हो रहा है, मायोकार्डियल इंफार्क्शन हो रहा है, स्ट्रोक हो रहा है किसी को, तो फिर आप उसको एडमिट करें, वरना फौरी तौर पर एडमिट करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, वीरिंग इज आस्किंग मलिग्नेंट हाइपरटेंशन, व्हाट इज मलिग्नेंट हाइपरटेंशन वीरिंग, अगर आप उसको डिफाइन करें प्लीज, क्योंकि जो नाइस गाइडलाइंस है 2019 की, इट ओनली डिफाइंस हाइपरटेंशन इनटू स्टेज वन, स्टेज टू एंड स्टेज थ्री। सो इफ यू आर टॉकिंग अबाउट सिवियर हाइपरटेंशन विथ एंड ऑर्गन डैमेज, उसको भी फौरी तौर पर एडमिट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये एंड ऑर्गन डैमेज आज कल परसों में नहीं हुआ, ये महीनों से पेशेंट ने जो है अपने साथ किया है दवाइयां ना लेकर। ठीक है, सो उसको जो है ये सालों में डेवलप हुआ है, अब आप आज उसको एडमिट करके क्या कर लेंगे ऐसा कि अचानक से उसका टारगेट ऑर्गन डैमेज ठीक कर दें। हाँ, अगर उसको ऑनगोइंग स्ट्रोक हो रहा है, ऑनगोइंग मायोकार्डियल इंफार्क्शन हो रहा है, तब तो समझ आता है, या फिर विजुअल चेंजेस अभी आधे घंटे से स्टार्ट हुए, एक घंटे से स्टार्ट हुए हैं, तब तो समझ आता है एडमिट करना, क्योंकि ऑनगोइंग है। लेकिन अगर ऑलरेडी हुआ हुआ है टारगेट ऑर्गन डैमेज जो कि आपको पुराना लग रहा है, तो एडमिट करके क्या करेंगे। ठीक है, हाउ वुड यू कोरिलेट BMI विथ हाइपरटेंशन, तो बेटा BMI की वही कैटेगरीज है जो सारी डिजीजेस के लिए है। बॉडी मास इंडेक्स ऑफ मोर देन 25 का आप कट ऑफ रख लीजिए, 25 से अगर ज्यादा है तो पेशेंट ने अपना BMI रिड्यूस करना है, चाहे वो हाइपरटेंसिव हो या चाहे वो ना हो हाइपरटेंसिव। ठीक है, सो सादिया, हाइपरटेंसिव अर्जेंसी और इमरजेंसी क्या है। ठीक है, That is what you need to understand. अगर patient chest pain के साथ आया है तो आप chest pain का protocol follow करेंगे। अगर patient stroke के साथ आया है तो acute stroke का protocol follow होगा। और अगर patient सिर्फ high blood pressure के साथ आया है तो आपको सिर्फ उनकी regular anti-hypertensive देने की जरूरत है, या आप अगर चाहते हैं तो उनको एक oral जो है anti-hypertensive दे दीजिए, amlodipine दे दीजिए, ACE inhibitor दे दीजिए और 40-45 minutes wait करिए, थोड़ा सा ब्लड प्रेशर जो है वो 180/120 से नीचे आ जाए तो आप उनको रेगुलर एंटी हाइपरटेंसिव दे के घर भेज सकते हैं। ठीक है, यू डोंट नीड टू ब्रिंग द ब्लड प्रेशर सडनली डाउन।
फौरन ड्रॉप करवाने की जरूरत आपको नहीं है ब्लड प्रेशर को. यू अंडरस्टैंड दिस पॉइंट. अगर टारगेट ऑर्गन ऑन गोइंग टारगेट ऑर्गन डैमेज हो रहा है तो आप उसको ट्रीट करेंगे. चेस्ट पेन हो रहा है तो मायोकार्डियल इन्फार्क्शन को ट्रीट करेंगे, ब्लड प्रेशर को तो नहीं ट्रीट करेंगे ना आप उसमें. स्ट्रोक हो रहा है तो स्ट्रोक का ट्रीटमेंट होगा ना, ब्लड प्रेशर का ट्रीटमेंट नहीं होगा उसमें, वो फिर स्ट्रोक के प्रोटोकॉल पे चलेगा. यू नीड टू रेफर द पेशेंट टू द इमरजेंसी इन दैट केस. लेकिन हाई ब्लड प्रेशर के साथ आया है, कोई टारगेट ऑर्गन डैमेज सस्पेक्टेड भी नहीं है, तो आप रूटीन के उनके टेस्ट करवाइए और उनको फॉलोअप पे बुला लीजिए एक दिन के बाद. नॉर्मल एक डोज उनको ओरल एंटी हाइपरटेंसिव का दे दीजिए. आपको भी घबराने की जरूरत नहीं है और पेशेंट का भी जो है वो बुरा हाल करने की जरूरत नहीं है. उनको कहिए रिलैक्स करें, कुछ नहीं होगा, ब्लड प्रेशर ये आपका नया नहीं है, काफी टाइम से है, इसको जो है वो हम आहिस्ता आहिस्ता करके नॉर्मल कर देंगे. ठीक है. अगर पेशेंट सिवियर हेडेक के साथ आ रहा है, सिवियर हेडेक एंड वॉमिटिंग्स हो रही है, सर में सख्त दर्द और वॉमिटिंग्स एंड ब्लड प्रेशर इज 190/120, उस केस में व्हाट डू यू सस्पेक्ट, क्या सस्पेक्ट करेंगे आप? प्रोजेक्टाइल वॉमिटिंग्स, सिवियर हेडेक, इट कुड बी अ स्ट्रोक, इट कुड बी अ सब एरेक्नॉइड हेमरेज. ऑफकोर्स इस पेशेंट को आप घर नहीं भेजेंगे, है कि नहीं? नहीं भेजेंगे ना घर, तो फिर इनको तो आप इमरजेंसी में ही भेजेंगे ना. तो आप इनको एक जो है वो ब्लड प्रेशर डाउन करने के लिए ठीक है दवाई देके और फॉरन इमरजेंसी में रेफर कर दीजिए. ठीक है. सो दैट शुड बी द प्रोटोकॉल. ठीक है ना. सब लिंगुअल कैपिटन बहरहाल उसमें भी नहीं दी जाती है. ठीक है. आप फॉरन उसको रेफर करते हैं न्यूरोसर्जरी सर्विसेज में या न्यूरोलॉजी सर्विसेज में, ER में रेफर कर दीजिए. ठीक है. उम्मे एमन, आप इनको रेफर कर दीजिए, क्योंकि अगर ये आपकी सेंटर में, प्राइमरी केयर सेंटर में ड्रिप लगाने के चक्कर में जो है वो गिर के मर गए तो आपके ऊपर केस हो जाएगा. ठीक है. सो इसको एज अ जनरल प्रैक्टिशनर प्राइमरी केयर में नहीं रखना चाहिए, इस पेशेंट को रेफर कर देना चाहिए. ठीक है. कैपोटिन सबलिंगुअल रखने की कोई इंडिकेशन नहीं है, याद रख लीजिए, बांध लीजिए अपने दुपट्टों से और अपनी शर्ट से. ठीक है. So what is the white coat effect? A discrepancy of more than 20 millimeters systolic and 10 millimeters diastolic, जो कि आप घर में लेते हैं और जब क्लिनिक में आके लेते हैं. ठीक है ना. तो घर की जो आपकी रीडिंग और क्लिनिक की रीडिंग में अगर इतना फर्क आता है तो इसका मतलब है आपको वाइट कोट हाइपरटेंशन है. टारगेट क्या होते हैं ब्लड प्रेशर की जो है वो? बेटा वी आर कमिंग टू द ट्रीटमेंट हमाइला, तो इतना भागिए नहीं, अभी हम ट्रीटमेंट बता रहे हैं. ठीक है. कायनात, वी आर गोइंग टू कम टू दैट. सो टारगेट क्या है हमारा? 140/90 फॉर जनरल पॉपुलेशन. ठीक है. सो 140 सिस्टोलिक या 90 डायस्टोलिक. अगर किसी का आइसोलेटेड डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर बढ़ा है तब भी ट्रीट करेंगे. अगर किसी का आइसोलेटेड सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है तब भी ट्रीट करेंगे. अगर दोनों बढ़े हैं तो डेफिनेटली ट्रीट करेंगे. ठीक है. नाजिया, एक भी ब्लड प्रेशर अगर आपके टारगेट से ज्यादा है तो ट्रीट करेंगे. ठीक है. लेस देन इक्वल टू 150/90 फॉर एल्डरली, तो थोड़ा सा जिनकी एज 65-70 इयर्स या 80 इयर्स से खास तौर पे अबव होती है ना, तो उनके लिए थोड़े से टारगेट जो है ना वो रिलैक्स्ड होते हैं. ठीक है. 80 इयर्स पे तो 150/90 को जाने दिया करें, बिल्कुल जाने दिया करें. 60 इयर्स पे देख लिया करें, अगर बहुत ज्यादा कार्डियोवैस्कुलर रिस्क फैक्टर्स हैं तो फिर मे बी यू कैन ट्रीट, अदरवाइज उस पे भी आप छोड़ सकते हैं. नाइस गाइडलाइंस जो है ना वो ज्यादा बस इन्हीं दो टारगेट्स पे फोकस करिए, 140/90 एंड 150/90. द अदर गाइडलाइंस से कि जो डायबिटिक्स या फिर कार्डियोवैस्कुलर डिजीजेस या फिर रीनल डिजीजेस जिन लोगों को होती है उनका ब्लड प्रेशर 130/80 तक जो है वो आपको कंट्रोल करना चाहिए. ठीक है. सो देयर आर डिफरेंट गाइडलाइंस फॉर डिफरेंट पेशेंट्स, बट इट जनरली डजंट मेक अ लॉट ऑफ डिफरेंस, क्योंकि हमारे पेशेंट्स का तो 140/90 भी हो जाए ना वो भी बड़ी बात होती है. ठीक है. सो इतने क्लोज टारगेट्स तक तो हम पहुंच ही नहीं पाते. पहले हम 140/90 पे तो लाए उनका, 140/90 पे ही नहीं आता बिकॉज दे आर नॉन कंप्लायंट. So 2019 ट्रीटमेंट गोल्स, क्लिनिक का ब्लड प्रेशर 140/90 से कम होना चाहिए और एल्डरली पेशेंट्स के लिए 150/90 तक एक्सेप्टेबल है. होम ब्लड प्रेशर जो है 5 मिलीमीटर्स इनसे लोअर होना चाहिए, विच मीन्स 135/85
एंड 145/85, ठीक है, इस तरह से। अगर डायबिटिक पेशेंट है शुमाइला, तो अगेन जो कुछ गाइडलाइंस है, डायबिटीज की जो एसोसिएशन की गाइडलाइंस है और जो जीएनसी गाइडलाइंस है, दैट सेज के 130/80 से नॉर्म कम रखें प्रेशर्स को। लेकिन जो नाइस गाइडलाइंस है, इट सेज के उतनी ही 140/90 इज फाइन फॉर ऑल द पेशेंट्स अक्रॉस, ठीक है। सो इट इज डायबिटीज वाले लोग जरा ज्यादा कॉशियस है, क्योंकि डायबिटीज की गाइडलाइंस कहती है 130/80 से कम रखें। सो ये सारे ना गाइडलाइंस के क्लैशेज होते हैं, एक गाइडलाइंस कुछ कहेंगी, दूसरी कुछ कहेंगी, सो यू हैव टू कीप अ लॉट ऑफ थिंग्स एक्सपीरियंस बेस्ड एज वेल। सो आप लोग अपनी ईज के लिए 140/90 का कट ऑफ जो है ना अपने जहन में रखें, कि इससे तो प्रेशर को नीचे लाना ही लाना है, ठीक है ना। सो नाइस गाइडलाइंस से 140/90, ठीक है। सो दीज आर ऑल दी अवेलेबल एंटी हाइपरटेंसिव्स। डॉक्टर इमरान, पल्मोनरी हाइपरटेंशन इज नॉट अ प्राइमरी केयर डिजीज टू मैनेज। पल्मोनरी हाइपरटेंशन में यू हैव टू रेफर द पेशेंट टू द पल्मोनोलॉजिस्ट, ठीक है ना डॉक्टर इमरान। सो यू हैव टू बी केयरफुल कि आप क्या ट्रीट कर रहे हैं। एवरीथिंग डज नॉट हैव टू बी ट्रीटेड इन प्राइमरी केयर, राइट। सो एंटी हाइपरटेंसिव एजेंट्स जो है वो आपके ये सारे अवेलेबल हैं, और इसमें से जो है वो किस तरीके से आप कौन सा चूज करेंगे, दैट इज व्हाट आई एम गोइंग टू टेल यू नाउ। सो एस इनहिबिटर्स है, एआरबीज है, कैल्शियम चैनल ब्लॉकर है, बीटा ब्लॉकर, डायूरेटिक्स, वेजोडायलेटर्स, अल्फा ब्लॉकर्स, एंड यू नो तो कौन कौन से कब कब यूज होते हैं। So Shumaila is asking, what if a patient has headache even if the diastolic pressure is around 85? So Shumaila, uska headache blood pressure ki wajah se nahi hai. As I already said, ke blood pressure usually asymptomatic hota hai. Headaches pressure ki wajah se nahi hote hai. Migraine headache pressure ki wajah se nahi hota. Tension headache blood pressure ki wajah se nahi hota. Cluster headache blood pressure ki wajah se nahi hota. ठीक है, ये वाले हेडेक्स भी एग्जिस्ट करते हैं। हर हेडेक को ब्लड प्रेशर से कोरिलेट मत कर दिया करें, क्योंकि सिर्फ 20-30% हाइपरटेंसिव पेशेंट्स आर सिम्टोमैटिक, द रेस्ट आर एसिम्टोमैटिक, उनको कोई सिम्टम्स नहीं होते। अगर प्रेशर किसी का बढ़ा हुआ भी आता है ना, तो भी चांसेस है कि उसका हेडेक प्रेशर की वजह से नहीं है और किसी रीजन की वजह से है, नींद ना आने की वजह से, स्ट्रेस की वजह से, डिप्रेशन की वजह से, माइग्रेन हेडेक हो सकता है, कितनी सारी और हेडेक की रीजन हो सकती है, ठीक है। सो इट इज नॉट बिकॉज ऑफ ब्लड प्रेशर एवरी टाइम, सिर्फ 20% में इट मे बी बिकॉज ऑफ ब्लड प्रेशर, अदरवाइज इट्स नॉट बिकॉज ऑफ ब्लड प्रेशर, ठीक है। आइसोलेटेड सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर की भी वही ट्रीटमेंट है जो सिस्टोलिक प्लस डायस्टोलिक हाइपरटेंशन की है, ठीक है ना। नेक पेन के साथ कायनात कह रही है ब्लड प्रेशर के पेशेंट आते हैं, नॉट नेसेसरली। नेक पेन भी उनको ब्लड प्रेशर की वजह से नहीं हो रहा होता है, किसी और वजह से हो रहा होता है, सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस की वजह से, पोस्चुरल की वजह से, अगेन स्ट्रेस की वजह से। ये चीजें ना अब आप नोट करना शुरू करेंगे ना, आपको पता चलेगा कि कितने सारे सिम्टम्स जो कि हम समझते हैं ना प्रेशर की वजह से, वो ब्लड प्रेशर की वजह से नहीं होते। इसीलिए साइलेंट किलर कहा जाता है ब्लड प्रेशर को, समझ आई क्यों कहते हैं साइलेंट किलर। अच्छा, अब यहाँ पर जो है वो सारी डॉक्टर समरीन इज आस्किंग, इज डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर मोर डेंजरस देन सिस्टोलिक? नो, ठीक है, बोथ ब्लड प्रेशर्स आर एज डेंजरस एंड नीड टू बी ट्रीटेड, ठीक है। डायस्टोलिक और सिस्टोलिक के बारे में अब मजीद सवाल जो है वो मैंने बंद कर दिए हैं, क्योंकि बार बार यही सवाल, एंड द आंसर इज सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर आर बोथ डेंजरस एंड बोथ नीड टू बी ट्रीटेड, ठीक है। Preferred antihypertensives in different conditions. So you can see here कि हमें पता है asthma COPD में beta blocker नहीं देते, क्यों नहीं देते, क्या करती है beta blocker asthma COPD में? What would beta blocker do to you in asthma and COPD patients? बताइए जल्दी से, bronchial constriction कर देगी, ठीक है। So it's going to increase your cough and wheeze. Gout में diuretic नहीं देते, क्यों नहीं देते? डायूरेटिक क्यों नहीं देते गाउट में? खास तौर पे थायजाइड डायूरेटिक हाइपर यूरेसीमिया कराती है, ठीक है, हाइपर यूरेसीमिया। डायबिटीज में जनरली एस और एआरबी देते हैं, क्यों देते हैं एस और एआरबी?
डायबिटीज में एस एंड ए आर बी क्यों प्रेफर करते हैं? जी, एस एंड ए आर बी क्यों प्रेफर करते हैं डायबिटिक पेशेंट में? टू प्रिवेंट नेफ्रोपैथी, इट इज रीनल प्रोटेक्टिव. ठीक है, इसीलिए क्रॉनिक किडनी डिजीज में भी एस एंड ए आर बी प्रेफर करते हैं. ठीक है, और हार्ट फेलियर में जो है वो हम बीटा ब्लॉकर, एस इनहिबिटर, ए आर बी देते हैं और कैल्शियम चैनल ब्लॉकर जनरली अवॉइड करते हैं. ठीक है, और ये देखिए अगर कोई पेशेंट जो है वो माइग्रेन के साथ आपके पास आता है, हेडेक है, माइग्रेन है और उसको ब्लड प्रेशर भी है, लेट से दोनों चीजें को एग्जिस्ट कर रही है, तो फिर माइग्रेन के पेशेंट में हमें पता है कि बीटा ब्लॉकर इज ऑलरेडी गिवन फॉर प्रोफिलेक्सिस. सो यू कैन गिव अ बीटा ब्लॉकर टू अ पेशेंट हु हैज माइग्रेन प्लस ब्लड प्रेशर. इसी तरीके से कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स जिसमें वेरापामिल या डिल्टाइजम आता है वो भी हम दे सकते हैं हेडेक विच इज एसोसिएटेड विद हाइपरटेंशन में. ठीक है, इट इज अ बेटर चॉइस क्योंकि वो हेडेक्स में भी दिए जाते हैं. डायबिटीज में एस एंड ए आर बी आर प्रेफर्ड. ठीक है, और क्रॉनिक रीनल फेलियर में डायूरेटिक्स आर प्रेफर्ड, इवन एस ए आर बीज आर यूज्ड. ठीक है, ओबेसिटी में एस इनहिबिटर्स देते हैं. राइट, सो ये थोड़ा सा किस डिजीज में कौन सी जो एंटी हाइपरटेंसिव है वो प्रेफर्ड होनी चाहिए. सो हाउ डू यू स्टार्ट विथ ट्रीटमेंट? सबसे पहले एडल्ट्स विथ हाइपरटेंशन विदाउट टाइप 2 डायबिटीज. सो अगर 55 इयर्स एंड बिलो है सो यू कैन स्टार्ट विथ एआरबी, और अगर 55 इयर्स एंड मोर है पेशेंट तो यू कैन स्टार्ट विथ कैल्शियम चैनल ब्लॉकर. ठीक है, सो ऐसा कोई डेफिनेटिव नहीं है कि अगर आपने जो है ना वो किसी से 55 इयर्स एंड अबव को एस इनहिबिटर नहीं दे सकते आप, ऐसा नहीं है. अगर 55 इयर्स एंड अबव है और डायबिटिक है तो फिर आप एस इनहिबिटर्स जो है प्रेफर करेंगे, लेकिन अगर कोई कोमॉर्बिड डिजीजेस नहीं है एक्सेप्ट हाइपरटेंशन तो फिर 55 का कट ऑफ है, 55 से बिलो एस इनहिबिटर्स एंड 55 से अबव amlodipine, and this is the NICE guideline. Again, अगर आप कोई और guideline उठाएंगे तो वो कोई और दवाइयां बता रही होंगी. अलग अलग दवाइयां अलग अलग guidelines as first line recommend करती है. ठीक है, but the whole point is कि whatever you start with, you have to look at the other comorbids of the patient. जैसे कि अगर किसी को जो है वो migraine भी साथ साथ है, so you can start them on a calcium channel blocker, even if they are less than 55 years of age, ताकि उनका migraine भी control हो और उनका blood pressure भी control हो. Do you get my point? समझ आ रही है ये बात आप लोगों को कि हर पेशेंट के लिए ना टेलर मेड सोल्यूशन निकालने की कोशिश किया करें, तभी वो पेशेंट जो है वो बेहतर होगा. आप एक अच्छे डॉक्टर उसी वक्त है जब आप अपने पेशेंट को पर्सन सेंटर्ड केयर देते हैं, ना कि डिजीज सेंटर्ड. अगर आपने गाइडलाइन कहीं पढ़ ली है तो हर गाइडलाइन को पेशेंट के ऊपर जबरदस्ती थोपा ना करें, पेशेंट की नीड्स देखना बड़ा जरूरी है. ठीक है, why contraindicated beta blocker? किसमें डॉक्टर इमरान, किसमें आप पूछ रहे हैं, किस चीज में contraindicated है beta blocker? कौन सी डिजीज का आप कह रहे हैं why is beta blocker contraindicated? Okay, no, there is, it's not contraindicated. Beta blocker is not contraindicated in hypertension. Beta blocker is not given as a first or a second line in hypertension, but it is not contraindicated. ठीक है, so it is very important to understand that. बहुत सारे patients, Dr. Misbah कह रही है, guidelines पढ़ के आते हैं. That is right. उनको पता होता है ये पहले देते हैं आप, ये क्यों नहीं दे रहे, है ना? So this is again the NICE guideline. देखिए 140/90 के आपको अंडर मेंटेन करना है ब्लड प्रेशर. ठीक है, और आपका अगर ब्लड प्रेशर जो है वो 140/90 अगर उनको स्टेज वन हाइपरटेंशन, स्टेज टू हाइपरटेंशन है तो फिर आप जो है वो लेट्स से 180 तक उनका प्रेशर जा रहा है तो फिर आप इन्वेस्टिगेट करेंगे फॉर टारगेट ऑर्गन डैमेज और यू कैन स्टार्ट देम ऑन एन एंटी हाइपरटेंसिव.
ठीक है, अगर उनका रिपीटेडली घर का ब्लड प्रेशर और क्लिनिक का ब्लड प्रेशर दोनों बढ़ा हुआ आ रहा है, तो आप उनको 140 बाय 90 के ब्लड प्रेशर से ज्यादा आ रहा है तो उनको आप एंटी हाइपरटेंसिव स्टार्ट कर सकते हैं. ठीक है, समरीन, आई एम कमिंग टू इट. ठीक है, अगर पेशेंट का ब्लड प्रेशर 180 बाय 120 या उससे ज्यादा आता है, आपके पास फॉर एग्जाम्पल पेशेंट आज आया किसी और वजह से आया, लेट से हेडेक से आया या पेट के दर्द से आया या यू नो नजले जुकाम से आया, और उसका प्रेशर 180 बाय 120 निकल के आता है, तो आप क्या करेंगे, उनके रिस्क फैक्टर्स के लिए असेसमेंट के लिए टेस्ट लिख के देंगे, ईसीजी कराएंगे, क्रिएटिनिन करवाएंगे, यूरिन जो है वो माइक्रो एल्ब्यूमिन करवाएंगे, TSH करवाएंगे, और लिपिड प्रोफाइल उनका या LDL ट्राइग्लिसराइड उनका करवाएंगे, और उनको जो है वो आप वापस से जल्दी बुला के और रीअसेस करेंगे. यू कैन ऑल्सो गिव देम एन एंटी हाइपरटेंसिव एंड देन कॉल देम बैक. उसको सेम डे रेफर कब करेंगे, अगर उनको लाइफ थ्रेटनिंग सिम्टम्स हैं या फिर उनको विजुअल प्रॉब्लम है, अचानक से आंखों की रोशनी चली गई है या चेस्ट पेन हो रहा हो या शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो रही हो या कोई मसल वीकनेस हो रही हो, यू आर सस्पेक्टिंग स्ट्रोक, ओनली देन यू हैव टू रेफर देम देयर एंड देन. ठीक है ना, सो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि अगर प्रेशर बढ़ावा भी हो तो आपने घबराना नहीं है. ठीक है, आपने घबराना नहीं है. टारगेट ऑर्गन डैमेज के लिए उनको असेस करिए. ठीक है, टारगेट ऑर्गन डैमेज देखिए कि उनको है या नहीं है. ठीक है, सबको ये बात समझ आई है. डॉक्टर समरीन का सवाल है, अगर पेशेंट को टैकीकार्डिया है और हाइपरटेंशन है, मतलब अगर कि पेशेंट का प्रेशर जो है लेट से 145 95 ऐसा है और पेशेंट को बहुत एंजाइटी रहती है, हर वक्त एंक्शियस रहती है, टैकीकार्डिक हो जाती है, कहती है मुझे दिल की धड़कन तेज होती है, घबराहट होती है, इट इज एक्चुअली अ गुड आइडिया टू गिव देम अ बीटा ब्लॉकर देन. क्योंकि बीटा ब्लॉकर क्या करेगी कि हार्ट रेट को भी कंट्रोल कर लेगी और साथ साथ ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल कर लेगी. So besides beta blocker, what other option you have for this patient? अगर यही वाला patient है, 145 by 95 के pressures इनके आते हैं जब भी ये clinic में आती है और कहती है मुझे दिल की धड़कन तेज महसूस होती है, घबराहट होती है. So besides giving them, okay, so somebody said anxiolytics भी दे सकते हैं, और क्या दे सकते हैं? Antihypertensives में से हम जो है वो इनको beta blocker के अलावा क्या दे सकते हैं? कैल्शियम चैनल दे सकते हैं. यू कुड गिव देम सेंट्रली एक्टिंग कैल्शियम चैनल. रतन बिल्कुल सही, डिल्टाइजम दे सकते हैं या विरापिमिल दे सकते हैं, केलान के नाम से आती है दवाई, वो भी दे सकते हैं. ठीक है, सो यू कुड गिव देम आइदर अ बीटा ब्लॉकर और अ सेंट्रली एक्टिंग कैल्शियम चैनल ब्लॉकर, जो कि हार्ट रेट भी कम करती है. यू नो, सो यू हैव टू सी व्हाट इज द डिमांड ऑफ योर पेशेंट, व्हाट डज योर पेशेंट नीड, उस हिसाब से आप जो है वो उनको दवाइयां देंगे. ठीक है जी. अच्छा, अभी मैं बता रही हूं कायनात इसका जवाब. सही है, तो सबसे पहले यू स्टार्ट देम, अगर एज 55 से कम है तो एज से स्टार्ट कर ले, 55 से ज्यादा है तो कैल्शियम चैनल ब्लॉकर से स्टार्ट कर ले. अगर नहीं कंट्रोल हो रहा ब्लड प्रेशर तो फिर आप जो है वो उसमें दूसरी वाली ऐड कर दें. अगर एस दे रहे थे तो कैल्शियम चैनल ऐड कर दें, अगर कैल्शियम चैनल दे रहे थे तो एस ऐड कर दें, और फिर उसमें थर्ड भी आप ऐड कर सकते हैं, थायजाइड डायुरेटिक. ठीक है ना, सो एस से स्टार्ट किया या कैल्शियम चैनल से स्टार्ट किया, उसके उसके अंदर दूसरी ऐड की अगर कंट्रोल नहीं हो रहा, और फिर तीसरी ऐड की, अगर तीसरी पे भी कंट्रोल नहीं होता, इट इज बेटर टू रेफर द पेशेंट टू अ कार्डियोलॉजिस्ट या फिर इंटरनिस्ट. ठीक है, इंटरनल मेडिसिन में भेज दीजिए, कार्डियोलॉजिस्ट के पास भेज दीजिए. रेजिस्टेंट हाइपरटेंशन होता है अगर तीन दवाइयों पे भी कंट्रोल नहीं हो रहा तो. ठीक है, यू गेट दिस पॉइंट. अच्छा, डुअल थेरेपी कब देंगे? सो यू कैन स्टार्ट विथ वन ड्रग एट वन टाइम, लेकिन अगर ब्लड प्रेशर पेशेंट का जो है वो स्टेज जो है वो टू है, तो फिर आप जो है वो और उसके साथ एसोसिएटेड डायबिटीज है, कोई हाई कार्डियोवैस्कुलर रिस्क फैक्टर्स है, उसके फैमिली हिस्ट्री है, या ऑलरेडी पेशेंट खुद स्कीमिक हार्ट डिजीज का पेशेंट है तो हाई कार्डियोवैस्कुलर रिस्क है, और ब्लड प्रेशर भी जो है वो स्टेज टू है या स्टेज थ्री है, तो फिर यू कैन स्टार्ट विथ डुअल एंटी हाइपरटेंसिव थेरेपी. और डुअल का मतलब ये है कि यू कैन गिव देम अ कॉम्बिनेशन
of calcium channel blocker and an ACE inhibitor. Okay, that is a good combination to give. You can give them a combination of an ACE inhibitor plus calcium channel blocker. Okay. So आपने start एक दवाई से किया और फिर दूसरी दवा add कर दी, या फिर आपने शुरू से ही दो दवाई से start किया उन patients के लिए कि या तो वो stage 2 या stage 3 hypertension है उनको, या फिर उसके साथ target organ damage already पहले की history है, जैसे उनको जो है ना वो already chronic renal failure हो, already diabetic हो, already high cardiovascular risk factors हो, तो you can also start them on two drugs initially, then one drug. लेकिन low dose से start करें. For example, अगर आप amlodipine and उनको ARB दे रहे हैं, so start with a combination of 5 milligrams of amlodipine and 80 milligrams of valsartan. ठीक है, so इसका आप combination से इनको start कर सकते हैं. ठीक है, या फिर आप एक diuretic और एक ARB के combination से भी start कर सकते हैं. Yes, Dr. Naila, lots of ARB and CCB combinations, and the reason is that they are good. Okay, they work really good. और डोज किस तरह, लोएस्ट डोज से स्टार्ट करें समरीन एंड गो अप ऑन द डोज एवरी 2 to 3 weeks अगर प्रेशर्स कंट्रोल नहीं है तो. हर दो हफ्ते के बाद डोज थोड़ा सा बढ़ाइए और जो है वो उनको वापस से मॉनिटर करिए. घर पे मॉनिटरिंग की बहुत ज्यादा वैल्यू है. सो व्हाट आर द कॉमन साइड इफेक्ट्स ऑफ दीज ड्रग्स? अगर आप लोगों को लिपिन कॉट याद आ रही हो, बीटा ब्लॉकर के साइड इफेक्ट्स क्या है जल्दी से बताइए. बीटा ब्लॉकर्स के क्या साइड इफेक्ट्स हैं? डॉक्टर मिस्बा ने एक बड़ा अच्छा पॉइंट दिया है एंड आई अग्री. इन्होंने कहा कि जो आपका टारगेट ब्लड प्रेशर जितना होना चाहिए ना, फॉर एग्जांपल अगर आप डायबिटिक है और मैंने डॉक्टर ने अपने जहन में आपका टारगेट ब्लड प्रेशर 130/80 का रखा है कि आपका 130/80 से कम होना चाहिए और आपका 20 मिलीमीटर सिस्टोलिक टारगेट से बढ़ा हुआ है या 10 मिलीमीटर डायस्टोलिक टारगेट से बढ़ा हुआ है, जैसे कि आपका प्रेशर इज 160/100, तो आपको डुअल पे स्टार्ट किया जा सकता है, डुअल थेरेपी पे स्टार्ट कर सकते हैं. दैट इज ऑल्सो अनदर वे ऑफ स्टार्टिंग अ पेशेंट ऑन अ डुअल एंटी हाइपरटेंसिव थेरेपी. सो बीटा ब्लॉकर्स का लोग कह रहे हैं हाइपरलिपिडीमिया इज अ साइड इफेक्ट, लाइट हेडेडनेस, पोस्टुरल हाइपोटेंशन, ओके, चेस्ट स्पैज्म वेरी इंपॉर्टेंट, एंड पेरिफेरल रेजिस्टेंस बढ़ जाती है ना, तो अगर किसी को ऑलरेडी रेनॉट्स फिनोमिना हो या फिर किसी को जो है पेरिफेरल वैस्कुलर डिजीज हो तो बीटा ब्लॉकर नहीं देना चाहिए. ठीक है, सो दीज आर द साइड इफेक्ट्स ऑफ बीटा ब्लॉकर. डिप्रेशन भूल गए आप लोग, आपको पता है क्रॉनिक बीटा ब्लॉकर से कितना डिप्रेशन होता है. समबडी ऑल्सो सेड इम्पोटेंसी एंड इरेक्टाइल डिसफंक्शन, दैट इज ऑल्सो अ वेरी इंपॉर्टेंट साइड इफेक्ट ऑफ बीटा ब्लॉकर. अल्फा ब्लॉकर को छोड़ देते हैं, इतना ज्यादा हम देते नहीं, लेकिन यू हैव टू रिमेम्बर अक्सर बीपीएच के पेशेंट्स होते हैं ना, बीपीएच के पेशेंट्स को अल्फा ब्लॉकर आप देते हैं, तो हाइपरटेंशन एंड बीपीएच का कॉम्बिनेशन होना, सो इट इज बेटर कि आप उनको प्राजोसिन या डॉक्साजोसिन या एल्फिजोसिन वो दे सकते हैं आप एज अ अल्फा ब्लॉकर. ठीक है, सो लेकिन उसके साइड इफेक्ट्स, पोस्चुरल ड्रॉप बड़ा खतरनाक होता है उसमें. सो अल्फा ब्लॉकर्स में ना पोस्चुरल ड्रॉप इज अ प्रॉब्लम. बीटा ब्लॉकर से नाइटमेयर्स भी होते हैं, दैट्स राइट नाइला. ठीक है, और खास तौर पे अल्फा ब्लॉकर जो है वो कैटराक्ट सर्जरी अगर किसी की होने वाली हो तो उसका अल्फा ब्लॉकर बंद कर देना चाहिए. क्यों अल्फा ब्लॉकर क्यों बंद कर देना चाहिए किसी का कैटराक्ट सर्जरी से पहले? क्या होता है, किसी को पता है? एनीबडी नोज? फ्लॉपी आयरिस सिंड्रोम. फ्लॉपी आयरिस सिंड्रोम जो है वो उसमें होता है, सो बी केयरफुल विद अल्फा ब्लॉकर्स. ठीक है, कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स के साइड इफेक्ट्स बताइए. व्हाट आर द साइड इफेक्ट्स ऑफ कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स? कॉन्स्टिपेशन, यस. और जो पेरिफेरली एक्टिंग होते हैं उसमें टैकीकार्डिया होता है, जो सेंट्रली एक्टिंग होते हैं उसमें ब्रेडिकार्डिया होता है. ठीक है, पीडल एडीमा वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत बहुत कॉमन है, बहुत ज्यादा कॉमन. एंड यू समटाइम्स यू हैव टू स्टॉप कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स क्योंकि इतना सिवियर जो है वो पेरिफेरल एडीमा हो जाता है. ठीक है, फ्लशिंग, यस, हाँ कभी कभी. एस इनहिबिटर्स का साइड इफेक्ट, एस इनहिबिटर्स के क्या साइड इफेक्ट है? ड्राई कॉफ, यस, वन ऑफ द कॉमन साइड इफेक्ट. और हाइपरकैलेमिया,
hyperkalemia, dry cough, and anaphylactic reaction. Sudden angioedema. ठीक है? Yes, Rifat, absolutely. Angioedema याद रखना है. ठीक है? So these are all the side effects of ACE inhibitors. ARBs के भी same है, almost same. ठीक है? Just that orthostatic hypotension is common with ARBs more. ठीक है? So almost same. Diuretics के साथ? Diuretics, hypotension, postural drop, hyponatremia, hypokalemia, and with thiazide hyperuricemia. Dry cough to beta ARB bhi cause kar sakta hai, ACE inhibitor bhi cause kar sakta hai. Theek hai? So any of these two. Electrolyte imbalances with diuretics. Theek hai? And ototoxicity. Loop diuretics se ototoxicity ho sakti hai. Kaan ki सुनाई, मैं कहने वाली थी बिनाई, कान की जो है वो हियरिंग, इट कैन अफेक्ट योर हियरिंग. ठीक है, चले जी, अब बीसीक्यूज करते हैं. काफी सारे हम बीसीक्यूज करते जाते हैं और देखते हैं आप लोगों को कितना समझ में आया है. सो विच ऑफ द फॉलोइंग कॉम्बिनेशन ऑफ एंटी हाइपरटेंसिव कैन लीड टू सिवियर एडवर्स अफेक्ट. ठीक है, यस, वी कैन टेक अ ब्रेक. Of course, we can take a break. So let's do these MCQs after 5 minutes. Lele, 10 minutes. Lele ji, what do you all think? Everybody, should we take a 5 minutes break? 10 minutes break. 10 minutes. Okay. So we're going to take a 10 minutes break right now, and we're going to be back with the answer of this PCQ.
Ji, are you all back? Can we start? So which of the following combinations of antihypertensive can lead to severe side effects? And somebody said B. And what about the others? So people are saying nifedipine and bisoprolol. Think about it again. Somebody said verapamil and atenolol. Afshin B, A carry hai. Yasmin is saying A. Rifat says A. A kyu keh rahe hai? Jo A keh rahe hai, bahut sare log. So what can verapamil and atenolol do? Centrally acting calcium channel blocker and a beta blocker. What can it do? Dr. Zaheer bhi keh rahe, verapamil and atenolol. Yes, it can lead to a heart block, severe bradycardia. Theek hai na? Dono rate reducing hai na? So ye nahi de sakte saath. Theek hai? Remember this. It's a very, very important point. Sometimes na patient ko kuch nahi pata hota. Patients jo hai, wo ek doctor ek start karta hai, dusri start karta hai, aur bichare they suffer. Right, so these are the antihypertensives given in pregnancy. And let me tell you that the latest guidelines say that labetalol is the first choice of beta blocker which can be given in pregnancy. Usually now obstetricians start people on labetalol, 100 milligrams twice daily se start kiya jata hai. That is the first choice. The other choices are nifedipine, Adalit ke naam se aati hai, methyl dopa, Aldomet ke naam se aati hai, aur bhi bahut sare naamon se aati hai. So you can give any of these jo hai wo antihypertensives in pregnancy. Theek hai? So these are all the hydralazine is also can be given in pregnancy. Theek hai? So ye sari indicated hai. When to refer a patient who has hypertension? Severe hypertension, more than 180 by 110 ka hai. Yes, you can start them on an antihypertensive. It is better to take a second opinion. Theek hai? You can always take a second opinion. But if you are comfortable enough, you can start them on an antihypertensive. Look for target organ damage. If they don't have any target, manage it. Theek hai? Suspected secondary hypertension, koi aur wajah se hypertension ho raha ho, like for because of Cushing's disorder, ya because of renal artery stenosis, because of pheochromocytoma. Agar aisi koi cheez suspected hai, then you need to refer. Hamaila is asking if there are side effects, should we change the management, should we change the medicine? Yes, Hamaila. Most of the times you need to change the medicine kyunki dusre options available hote hain na beta. Agar aapne ACE kisi ko diya aur hypertension jo unko cough ho gaya to fir aap ARB pe switch kar sakte ho. Agar aapne amlodipine diya aur pedal edema ho raha hai kafi zyada to fir aap ACE inhibitor ya ARB pe shift kar sakte ho. Or you can also reduce the dose. अगर एम्लोडिपीन के फॉर एग्जाम्पल 10 मिलीग्राम से काफी ज्यादा हो रहा है पीडल एडिमा और आपके पास कोई बहुत चॉइसेस नहीं है तो फिर यू कैन रिड्यूस द डोज. सो आई हैड दिस पेशेंट हु वुड हैव कॉफ विद एस इनहिबिटर, पीडल एडिमा विद एम्लोडिपीन. जब मैं उनको डायूरेटिक देती थी तो उनको जो है वो हाइपोनेट्रीमिया हो जाता था. तो आई वॉज इन लेफ्ट विथ मेनी चॉइसेस. तो आई यूज टू गिव हिम a low dose amlodipine along with hydralazine. Okay, so hydralazine is another medicine which can be given in hypertension which is not responsive or has side effects to various medications. So resistant and refractory hypertension, jo teen dawaiyon se bhi better nahi hota, 140 90 ke target pe nahi aata jo hypertension, you can refer them. Recent or onset target organ damage. Abhi 2-4 din pehle stroke hua hai, hafte 2 hafte pehle stroke hua hai aur uncontrolled hypertension hai, refer kar dijiye. Pregnancy and hypertension should be seen by an obstetrician as well as preferably, you know, an internist or a cardiologist. Office hypertension with additional cardiovascular risk. ठीक है, तो जो है वो क्लिनिक में आके जो सिवियर हाइपरटेंशन होता है और उसके साथ अगर कार्डियोवैस्कुलर रिस्क फैक्टर्स है, इस्कीमिक हार्ट डिजीज है, दे शुड बी सीन बाय अ कार्डियोलॉजिस्ट एटलीस्ट वंस. ठीक है, चिल्ड्रन, बच्चों को हाइपरटेंशन अगर निकल के आता है, रेफर द पेशेंट. मल्टीपल कोमोबिडिटीज है, डायबिटीज भी है, इस्कीमिक हार्ट डिजीज भी है, बहुत हाई रिस्क पेशेंट है एंड अनकंट्रोल्ड हाइपरटेंशन है, बेटर टू टेक अ सेकेंड ओपिनियन. ठीक है, सो इमीडिएट रेफरल फॉर हाइपरटेंशन उस वक्त इंडिकेटेड है जब पेशेंट को सिवियर हाइपरटेंशन हो, मतलब 180 बाय 120 हो और उसके साथ लाइफ थ्रेटनिंग जो है वो सिम्टम्स हो,
जैसे कि विजुअल लॉस बिकॉज ऑफ रेटिनल हेमरेज या पेपिलेडीमा, न्यू ऑनसेट कंफ्यूजन, न्यू ऑनसेट चेस्ट पेन, साइंस ऑफ हार्ट फेलियर अक्यूट जैसे शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो रही हो या अक्यूट रीनल फेलियर हो रहा हो, जो कि नॉर्मल क्रिएटिनिन था 2 हफ्ते पहले, अचानक से क्रिएटिनिन 3, 4, 5 का आ जाता है और सिवियर हाइपरटेंशन हो रहा है, इन पेशेंट्स को इमिजिएट रेफरल की नीड है, ईआर की या इमिजिएट रेफरल की नीड है. अदरवाइज यू कैन मैनेज मोस्ट ऑफ द पेशेंट्स इन प्राइमरी केयर हु कम टू यू इवन विद सिवियर but no target organ damage, ठीक है, या suspected pheochromocytoma है, headache, palpitations, labile blood pressures हैं, अचानक से बार बार pressures कभी बहुत shoot up करते हैं, कभी बिल्कुल low हो जाते हैं, normal हो जाते हैं कभी, you know, so इस तरह के जो blood pressures हैं, abdominal pain के साथ associated, sweating के साथ associated, you are suspecting a pheochromocytoma or a tumor, you need to refer the patient. बाकी केसेस यू कैन डील विद इट, हाउ वी आर गोइंग टू सी, ठीक है, डोंट माइंड दिस, दिस कैन हैपन टू आवर पुअर पेशेंट्स बेचारे. ओके, सो लेट्स सी दिस बीसीक्यू, अनदर बेस्ट चॉइस क्वेश्चन. अगेन इट विल बी हेल्पफुल फॉर यू इफ यू आर टेकिंग एनी एग्जाम, एफसीपीएस, एमसीपीएस, एमआरसीजीपी, डिप्लोमास, कोई भी एग्जाम्स. अ 23-year-old फीमेल कम्स टू यू विद एक्सेसिव वेट गेन. She's a known asthmatic and was advised inhalers for uncontrolled symptoms. She thought she might get addicted to it, so she started taking some herbal supplements for last 1 year, after which she feels much better. So this was a real case who came to me. On examination, her blood pressure is 150 by 94, pulse is 98. What could be the likely cause of her high blood pressure? Ye sabko pata hai. You know, हम सबको पता है कि क्या मसला है हमारी सोसाइटी में, फिर भी अनफॉर्चुनेटली जो लोग करते हैं मैल प्रैक्टिस वो शायद इस सेशन में भी नहीं आते पढ़ने के लिए, ठीक है, क्योंकि दे डोंट इवन बॉदर के जो है वो अपनी प्रैक्टिस को इम्प्रूव करें. सो आंसर इज कुशिंग सिंड्रोम. दिस इज प्रॉबली क्रॉनिक स्टेरॉइड अब्यूज जिसकी वजह से पेशेंट को कुशिंग्स डिवेलप हो गया, ठीक है. A 23-year-old female, ये वही वाला केस है, ठीक है. What is the best management plan for this patient? क्या करेंगे इस पेशेंट का, क्या करना चाहिए? Stop herbal medicines, start calcium channel blocker, start ACE inhibitor, refer to an endocrinologist, start inhalers and stop herbal medications. So some people are saying A, some people are saying E, some people are saying D. सब लोग अलग अलग जवाब दे रहे हैं. इसमें अगर आप स्टॉप कर देते हैं हर्बल मेडिकेशन जो इसमें प्रॉबेबली स्टेरॉइड्स है, अचानक से स्टेरॉइड स्टॉप करने से क्या हो सकता है? कोई स्टेरॉइड ले रहा है और अचानक से आपने उसके स्टेरॉइड बंद कर दिए, क्रॉनिकली पता नहीं कितने, 1 साल से ले रही है, 2 साल से ले रही है, क्या होगा अचानक से स्टेरॉइड स्टॉप कर देंगे? सब गड़बड़ हो जाएगा ना. कोई स्टेरॉइड्स की वजह से उसका पूरी बॉडी हैबिचुअल हुई हुई है स्टेरॉइड्स की, क्राइसिस में चला जाएगा ना वो. सो यू शुड नॉट डू इट. आपको क्या करना चाहिए? इसको रेफर कर देना चाहिए, बिकॉज देन यू हैव टू ग्रेजुअली रिड्यूस द डोज, ठीक है, ग्रेजुअली रिड्यूस करके, और फिर आपको इनहेलर्स पे इसको आप डाल सकते हैं इनहेलर पे, लेकिन जो है वो आपको एंडोक्राइनोलॉजी रेफरल भी करना पड़ेगा, ठीक है. So secondary hypertension and diagnostic studies, I'm not going to get into this much. लेकिन जैसे इसमें सिर्फ ये है कि for example अगर किसी को chronic kidney disease expected है तो आप क्या tests करवाएंगे? तो जाहिर है अगर CRF है तो you're going to get a creatinine and electrolyte, hemoglobin check करवाएंगे, आप एक renal ultrasound करवाएंगे, you might want to get a renal artery doppler ताकि देखें कि कोई renal artery stenosis तो नहीं है. You know, so these are just the secondary causes of hypertension. It could be drug induced, it could be due to chronic renal disease, it could be due to renal artery stenosis, it could be due to aortic coaptation. Hypo and hyperthyroidism, दोनों में ही pressures गड़बड़ होते हैं. Hyperparathyroidism, Cushing syndrome, pheochromocytoma, acromegaly,
collagen vascular diseases and gestational hypertension, pregnancy related hypertension. These are all the secondary causes of hypertension, and this needs to be referred to the appropriate specialty, usually because endocrinal hai, so they need to be referred to an endocrinologist. If you want, you can take just a screenshot of this, or you can just look at this, ke kaun si diseases mein kaun se tests indicated hote hai. But if you, even if you don't know, as a primary care physician, it is okay. You can refer the patient to the endocrinologist whenever you suspect these causes, secondary causes of hypertension. ठीक है, सो ये कुशिंग्स डिजीज की पेशेंट थी, तो यू माइट वांट टू गेट द टेस्ट डन एंड देन रेफर और रेफर इमीडिएटली. सो लेट्स लुक एट दिस बीसीक्यू. अ 32 ईयर ओल्ड फीमेल हैज असेंशियल हाइपरटेंशन. सो असेंशियल हाइपरटेंशन जब हम बात कर रहे हैं तो हम प्राइमरी हाइपरटेंशन की बात कर रहे हैं. ठीक है, so Naila is asking how would we know what dose of steroid which was she taking and how to taper. So Naila, that is the endocrinologist's responsibility. They need to get certain tests done and to see ki kitna zyada jo hai wo intake inka ho raha hai cortisol ka, and through that they would decide ki kis tarike se usko taper down karna hai. So the answer, most of the people are saying C. Sab log C keh rahe. ACE inhibitors are absolutely contraindicated in pregnancy. Yes, that's the right answer. Okay, so ACE inhibitors are absolutely contraindicated in pregnancy. Ab iska answer bata dijiye. A 32-year-old female has essential hypertension and is planning to conceive. Which of the following antihypertensive is preferred in pregnancy? Preferred kaun sa hai? Ab ye bata dijiye. D. इनमें से कौन सा प्रेफर्ड है? यस, सो मिथाइल डोपा इज प्रेफर्ड. अगर यहां पर लेबिटोलॉल होता तो लेबिटोलॉल वैसे फर्स्ट लाइन है. ठीक है, सो डी इज प्रेफर्ड, दैट्स द राइट आंसर. अ 25 इयर्स ओल्ड मेल प्रेजेंट्स विद सिवियर हेडेक एंड वॉमिटिंग. हिज ब्लड प्रेशर इज 150/100. व्हाट इज द लाइकली कॉज ऑफ हिज रेज्ड ब्लड प्रेशर? सो सिवियर हेडेक, वॉमिटिंग, हाई ब्लड प्रेशर, व्हाट डू यू ऑल थिंक? सब लोग डी कह रहे हैं. यस, दैट्स द राइट आंसर, सब एरेक्नॉइड हेमरेज. ठीक है, सो 25 इयर्स ओल्ड मेल प्रेजेंट्स विद सिवियर हेडेक एंड वॉमिटिंग. हिज ब्लड प्रेशर इज 150/100. हाउ वुड यू मैनेज हिम? क्या ख्याल है? एंटी एमिटिक, एनल्जीजिक, कैपोटिन दे दें, सबलिंगुअल, रेफर हिम टू न्यूरोलॉजिस्ट, रेफर हिम टू ER, give sublingual capotin and refer for a CT head, give him capotin sublingual and refer to ER. Sab log ko samajh aa gaya na? Very good, zabardast. Abhi jisne sublingual capotin bola hai na, to jo hai wo online jo hai wo aapko ek wo lagegi thappad. Sahi hai, so refer him to ER. A 22-year-old male presents with high blood pressure readings associated with once a week headache, photophobia and phonophobia. As the headache settles in few hours, the blood pressure is also normal. तो इनको क्या होता है कि इनको हेडेक होता है, उसके साथ इनका प्रेशर थोड़ा हाई हो जाता है. जब हेडेक ठीक होता है तो प्रेशर भी ठीक हो जाता है. His blood pressure checked in the clinic is 140/90 with a pulse of 100 while he was still having an headache. The most likely cause of his raised blood pressure reading is. अब आप लोगों को समझ आ रहा है इस केस से? आप लोगों को समझ आ रही है बात जो मैं आप लोगों को कह रही थी कि there are so many patients who do not have headache due to hypertension. They have headache due to other reasons such as a migraine headache. ठीक है, so he's having a migraine headache. He's not having headache due to blood pressure. होता क्या है कि जब ये जाते हैं पेशेंट्स डॉक्टर के पास तो वहां से उनको एंटी हाइपरटेंसिव पे डाल के फारिग कर दिया जाता है, एंड दे वुड कंटिन्यू टू हैव दोज हेडेक्स व्हाइल उनका ब्लड प्रेशर जो है वो नॉर्मल से भी लो पे आ जाता है. तो अगर आपको इसमें कोई ब्लड प्रेशर की दवा फॉर एग्जाम्पल देनी ही हो तो आप क्या देंगे? क्या देंगे इसमें? डॉक्टर फसी गुल, वंस अ वीक हेडेक इनको इसलिए हो रहे हैं क्योंकि माइग्रेन में होते ही वंस अ वीक हेडेक या वंस इन अ मंथ हेडेक होते हैं. सो रीड अबाउट माइग्रेन. माइग्रेन के हेडेक्स टिपिकली ऐसे होते हैं.
हफ्ते में एक दफा, महीने में एक दफा, दो दफा, चार दफा, ठीक है. सो बीटा ब्लॉकर शुड बी द चॉइस. यस, बीटा ब्लॉकर भी दे सकते हैं, कैल्शियम चैनल ब्लॉकर भी दे सकते हैं, बट बीटा ब्लॉकर इज अ बेटर चॉइस क्योंकि माइग्रेन हेडेक की प्रोफिलेक्सिस के लिए भी प्रोपेनोलॉल यूज होती है. ठीक है, सो यू कैन गिव इट टू वन मेडिसिन टू किल टू बर्ड्स. इससे इनके प्रेशर्स भी थोड़े से नॉर्मल की तरफ हो जाएंगे और इनका हेडेक भी बेटर हो जाएगा. ठीक है, चले जी. ये वाला जो है वो बड़ा जबरदस्त केस है जो कि आप लोग बार बार जिसपे परेशानी हो रही है सब लोगों को. एसिम्प्टोमैटिक हाइपरटेंशन. अ 50 इयर्स ओल्ड मेल प्रेजेंट्स विद अ रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट 2 days बैक. 2 दिन पहले उनको जो है वो लगा है, गिरे हैं और अपने नी अब्रेजन के लिए आए हैं कि नी अब्रेजन है, बता दें ठीक हो रहा है, मुझे इन्फेक्शन तो नहीं हो रहा. और जब ये आते हैं क्लिनिक में तो इनका ब्लड प्रेशर 190/100 का है, पल्स जो है वो 80 की है, कोई सिम्टम्स नहीं है इनको, एग्जामिनेशन बिल्कुल नॉर्मल आ रहा है इनका. अब आप क्या करेंगे इनको? हाउ वुड यू मैनेज हिम? व्हाट शुड यू बी डूइंग विद दिस पेशेंट? आप इनको नी अब्रेजन को ट्रीट करेंगे, एनल्जीजिक देंगे, रिफत एंग्जियोलिटिक क्यों दोगी? ही इज नॉट एंशियस. ट्रीटमेंट किस चीज का देंगे शबाना? वुड यू ट्रीट हिज हाइपरटेंशन? Yes, you may want to treat his hypertension, but at the same time, it is even better कि अगर आप इनसे कहें कि घर पे अपना ब्लड प्रेशर चेक करें और आपके पास 2-3 दिनों में वापस आ जाए. पेन किलर्स दे दीजिए इनको, एनर्जीजिक्स दे दीजिए, एसिटामिनोफेन दे दीजिए या कोई पेन किलर दे के इनको कहिए कि घर में रीडिंग्स चेक करके और आपके पास 2-3 दिन में वापस आ जाए. क्योंकि ही माइट बी हैविंग अ हाई ब्लड प्रेशर, मे बी ड्यू टू एंग्जाइटी, मे बी ड्यू टू पेन, मे बी ड्यू टू द रीसेंट आरटीए ही हैड, क्योंकि एग्जामिनेशन भी नॉर्मल है, कोई हिस्ट्री भी नहीं है. सो इट इज पॉसिबल, बट इट इज ऑल्सो पॉसिबल दैट ही हैज हाइपरटेंशन विच इज अनडायग्नोज्ड. अनडायग्नोज्ड हाइपरटेंशन भी हो सकता है. सो ही माइट नीड ट्रीटमेंट, लेकिन घर के ब्लड प्रेशर चेक करने के बाद ही अगर आपके पास आए तो ज्यादा बेहतर है. और टारगेट ऑर्गन डैमेज के लिए इनकी इन्वेस्टिगेशंस करवा लें. सो आस्किंग हिम अबाउट चेस्ट पेन, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, विजुअल प्रॉब्लम्स, एनी मोटर वीकनेस, ठीक है, तो वो सब चीजें आप पूछ लीजिए और इनको इन्वेस्टिगेशंस दीजिए. अगर इनमें से रेड फ्लैग्स कोई भी नहीं है, ये वाले रेड फ्लैग्स प्रेजेंट नहीं है, तो फिर आप इनको घर भेज सकते हैं. इनके होम ब्लड प्रेशर मॉनिटरिंग करवाइए, टारगेट ऑर्गन डैमेज के लिए इनको स्क्रीन कर लीजिए, इन्वेस्टिगेट करवाइए, रूटीन इन्वेस्टिगेशंस करवा के अपने पास वापस बुला लीजिए. सो दीज आर द रेकमेंडेशंस ऑफ अमेरिकन कॉलेज ऑफ इमरजेंसी फिजिशियंस, जो कि कहते हैं कि फौरी तौर पर टेस्ट भी कराने की जरूरत नहीं है, आप इलेक्टिवली आराम से टेस्ट करवा के इनको 2-3 दिन में बुला लें. ठीक है, सडन राइज हुआ है फातिमा, तब भी कुछ करने की जरूरत नहीं है, अनलेस के कोई टारगेट ऑर्गन डैमेज की सिम्टम्स ना हो, तब भी आप अपनी एंटी हाइपरटेंसिव अगर कोई ले रहे हैं तो उसका एक एक्स्ट्रा डोज ले लीजिए, आराम कर लीजिए, सो लीजिए, थोड़ी देर के बाद चेक कर लीजिए, घबराना नहीं है आपने. ठीक है, वैसे अब तो हालात जैसे है मुल्क के घबराने वाली बात हो गई है. ठीक है, सो ये जो है देखिए एल्गोरिदम है, ये मैं नहीं दे रही, ये गाइडलाइंस कह रही है. ठीक है, दिस इज अमेरिकन अकेडमी ऑफ फैमिली फिजिशियंस की गाइडलाइंस है एंड इट सेज कि अगर एसिम्प्टोमैटिक हाई ब्लड प्रेशर है तो फिर आप जो है वो एम्बुलेटरी होम मॉनिटरिंग का कह के फॉलो अप ही कह रहे हैं 2 हफ्ते बाद बुलाएं. ये तो और भी ज्यादा चिल है, दे आर सेइंग 2 हफ्ते के बाद बुलाएं कोई सिम्टम नहीं है तो. और अगर सिम्टम है तो फिर आप शॉर्ट एक्टिंग एंटी हाइपरटेंसिव मेडिसिन दे सकते हैं, आप कैपोटिन भी दे सकते हैं, लेकिन ओरली, सबलिंगुअली नहीं दीजिए. ठीक है, सबलिंगुअल मत दीजिए, ओरल एंटी हाइपरटेंसिव दे दीजिए कोई भी. यू कैन गिव एमलोडिपिन, यू कैन गिव कैपोटिन, यू कैन गिव यू नो एनी अदर एस इनहिबिटर, यू कैन गिव एआरबी भी दे सकते, कोई भी दे सकते. ठीक है, लेकिन ओरली स्वॉलो करके, जबान के नीचे रख के. ठीक है, जबान के नीचे सिर्फ एंजिसिड दी जाती है और वो भी उस वक्त जब हाई ब्लड प्रेशर के साथ चेस्ट पेन हो रहा हो. ठीक है, सो जो है वो, और आप इनकी एंटी हाइपरटेंसिव को एडजस्ट कर लीजिए. अगर ऑलरेडी एंटी हाइपरटेंसिव ले रहे हैं तो उसका डोज बढ़ा दीजिए, अगर नहीं ले रहे हैं तो यू कैन स्टार्ट देम ऑन एन एंटी हाइपरटेंसिव आफ्टर चेकिंग देम फॉर एन अक्यूट टारगेट इंजरी. ठीक है ना,
डॉक्टर इमरान, इमरजेंसी आने की भी जरूरत नहीं, अगर घर पे भी हाई ब्लड प्रेशर आते हैं तो आप इनको एक गोली दे के भेज दें कि ये अगर ब्लड प्रेशर आपके इतने से ज्यादा हो तो ये एक गोली को आप खा लीजिएगा, ठीक है। तो इस तरीके से करके आप गोली इसको रोजाना स्टार्ट करके भी भेज सकते हैं कि अपना प्रेशर चेक करिए, अगर इतने से ज्यादा है तो ये गोली खा लें, ठीक है। मगर इनको रिलैक्स करिए, देर इज नो नीड टू हरी, बिलीव मी, ये जो 220 120 वाले ब्लड प्रेशर वाले पेशेंट्स होते हैं ना, इनको पता नहीं कितने सालों से प्रेशर्स चल रहे होते हैं, इनको कुछ पता नहीं होता, और आप अचानक से इनको इमरजेंसी में ला के जो हबड़ दबड़ मचाते हैं ना, उसमें हार्ट अटैक होने का खतरा हो जाता है बल्कि, एंड दे डोंट इवन नो दैट ब्लड प्रेशर इज हाई, राइट। सो यू हैव टू बी SAH in RTA, आप कह रहे हैं सब एरेक्नॉइड हेमरेज इन RTA, बेटा नी अब्रेजन के साथ आपके पास आए हुए है ना, कोई नी अब्रेजन के साथ आपके पास आया हुआ है ना, उसको कोई हेडेक है ना कोई वॉमिटिंग है, तो सब एरेक्नॉइड हेमरेज होने के चांसेस कितने बनते हैं जब उनको कोई हेड इंजरी की हिस्ट्री ही ना हो, उसको सर पे लगा ही नहीं है, आप कहे नहीं तुमको SAH है क्योंकि तुम्हारा ब्लड प्रेशर हाई है, दैट्स नॉट इवन फेयर ना। एक पेशेंट आपसे कह रहा है भाई मुझे सर पे लगा ही नहीं है, मुझे तो घुटने पे लगा है, तो मेरे सर में खून कैसे भर जाएगा, समझ रहे हैं आप। सो हिस्ट्री इज वेरी इंपॉर्टेंट, राइट। अगर सडन राइज इन ब्लड प्रेशर 200 बाय 100 इन प्रीवियसली हेल्दी पर्सन हो और तब भी वो सिम्टोमैटिक ना हो, एसिम्टोमैटिक हो, तो आप टारगेट ऑर्गन डैमेज के लिए उसको हिस्ट्री से और टेस्ट से इन्वेस्टिगेशन से स्क्रीन करेंगे डॉक्टर लुबना। यू कैन ऑल्सो गिव अ शॉर्ट एक्टिंग एंटी हाइपरटेंसिव लाइक कैपोटिन और कोई भी और एस इनहिबिटर, आप उनको ओरली देके और देख लीजिए प्रेशर्स थोड़े से नॉर्मलाइज हो जाए, 180, 160, 170 वाले हो जाए, यू कैन देन ट्रीट देम ऑन अ रेगुलर बेसिस, ठीक है। सो इनमें से कोई भी ब्लड प्रेशर के लिए दवाई दी जा सकती है, लेकिन ओरली कैप्टोप्रिल भी दे सकते हैं, कोई बीटा ब्लॉकर भी दे सकते हैं, कैल्शियम चैनल ब्लॉकर भी दे सकते हैं, अल्फा ब्लॉकर भी दे सकते हैं, कोई भी इनमें से ओरली दवाई दी जा सकती है अगर आपका पेशेंट जो है वो प्रेशर हाई है उसका और थोड़े बहुत उसको सिम्टम्स भी हो रहे हो, जैसे कि थोड़ा बहुत हल्का फुल्का सर में दर्द है या गर्दन में दर्द है या घबराहट सी थोड़ी सी है, तो यू कैन गिव देम एंटी हाइपरटेंसिव। सो 45 ईयर्स ओल्ड मेल कम्स टू यू विद इरेक्टाइल डिसफंक्शन, he was recently started on an antihypertensive by a GP as his blood pressures were raised, which of the following is the most likely cause of his symptoms, bataiye, koi apni blood pressure ki dawai bhool gaya hai aur pressure uska high aa raha hai to aap uski dawai jald se jald usse kahe ki wo le le, theek hai। to iska answer is atenolol, ye aap logo ne khud bataya tha, erectile dysfunction is a side effect of atenolol। acha 52 years old with pedal edema, she was recently started on an antihypertensive by a GP as her blood pressures were raised, which of the following is the most likely cause of her symptoms? G, Naila, not C, it's B, amlodipine, yes, right Maharukh and Asya, correct answer। 35-year-old female, known asthmatic, comes to you with worsening of cough for last 2 weeks. She was recently started on an antihypertensive by her GP as her blood pressures were raised. Which of the following is most likely cause of her symptoms? Iska answer kya? G. वर्सनिंग ऑफ कॉफ फॉर लास्ट टू वीक्स, वर्सनिंग ऑफ कॉफ हो रही है, वर्सनिंग हो रही है, वर्सनिंग जो है ना एस्मेटिक में एटेनोलॉल की वजह से होती है, यूजुअली लोसार्टन जो है ना एस्मेटिक्स में इट डजंट लीड टू ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन, ठीक है, लोसार्टन ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन नहीं करता, तो एटेनोलॉल एस्मेटिक्स में देनी ही नहीं चाहिए। अच्छा ये बताइए, 50-year-old comes to you with dry cough for last 2 weeks और इनको भी एंटी हाइपरटेंसिव स्टार्ट की हुई है, इनका इसका क्या आंसर है? Yes, so answer here is ACE inhibitor, enalapril, बिल्कुल सही। अच्छा, a 45 years old with a family history of hypertension presents with raised blood pressure reading of more than 140 by 90 on more than one occasion. Besides screening him for cardiovascular risk factors, what is the next step in management? So 140 by 90 है, एक से ज्यादा
जो है वो दफा इनका 140/90 आया है. तो सबसे पहला नेक्स्ट स्टेप इन मैनेजमेंट क्या होगा? यस, ऑफ कोर्स इट विल बी एडवाइस लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन, क्योंकि अभी ये बॉर्डर लाइन पर है, हो सकता है लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन से इनके प्रेशर्स नॉर्मल हो जाए. 45 years old with a family history of hypertension presents with raised BP of 140/90 in clinic. What is the next management step in management? तो इनका एक reading 140/90 की आई है, तो आप इनको क्या advice करेंगे? आपके clinic में इनका pressure 140/90 का आया है, family history है, क्या advice करेंगे? Dr. Ratan, the best thing to do, as I said, is home BP monitoring. ठीक है, 1 week के बाद क्लिनिक में मत रिपीट करें. जैसे मैंने कहा, बहुत दफा लोगों को व्हाइट कोट हाइपरटेंशन होता है, उनको कहें घर पे चेक करें. घर की रीडिंग्स आर द मोस्ट रिलायबल रीडिंग्स, ठीक है ना, घर वाली रीडिंग्स अच्छी होती है. ठीक है, सो ये एडवाइस जो है ना वो लोगों को हमें देनी है. एंड हियर वी एंड हमारा टुडेज सेशन. आई होप जो है वो विच हाइपरटेंसिव यूज एट नाइट टाइम, बेटा ज्यादातर हाइपरटेंसिव बेहतर है रात में यूज करें, एक्सेप्ट कौन सी? कायनात एक एंटी हाइपरटेंसिव जो रात में यूज नहीं करनी चाहिए, कौन सी बताइए? कौन सी एंटी हाइपरटेंसिव रात में यूज नहीं करनी चाहिए? डायूरेटिक, वेरी गुड, जबरदस्त. क्यों नहीं करनी चाहिए? क्योंकि बेचारा रात में उठ उठ के पिशी करता रहेगा, राइट? सो अगर आप उसको रात में डायूरेटिक देंगे तो नींद खराब होगी. यस, कॉम्बिनेशन बहुत सारे हैं मार्केट में. आई थिंक दैट द बेस्ट कॉम्बिनेशन जिसके बारे में बहुत सारा डेटा हमारे पास अब मौजूद है, दैट इज द कॉम्बिनेशन ऑफ एम्लोडिपीन एंड वेलसार्टन, या फिर एम्लोडिपीन एंड एन एआरबी. ठीक है, सो सीसीबी और एआरबी का जो कॉम्बिनेशन है, दैट इज वन ऑफ दोज कॉम्बिनेशन जो सबसे ज्यादा स्टडी हुआ है एंड इट हैज पॉजिटिव इफेक्ट्स. आइसोलेटेड नाइट टाइम हाइपरटेंशन, किसी को सिर्फ रात में ब्लड प्रेशर हाई, मगर कितना हाई हो जाता है डिपेंड्स. हो सकता है कि रात में कुछ घर में ऐसे लोग हो उसके जो कि उसको स्ट्रेस देते हो, यू नो, ये भी हो सकता है. या ये भी हो सकता है कि इट कुड बी ड्यू टू जो है, आई थिंक स्ट्रेस कुड बी वन रीजन. यूजुअली इस तरह से सिर्फ रात में ब्लड प्रेशर लोगों का हाई नहीं होता है, लेकिन अगर दिन में एक मरतबा भी ब्लड प्रेशर काफी ज्यादा हाई होता है तो फिर एंटी हाइपरटेंसिव आपको देनी चाहिए, क्योंकि फिर जो एवरेज रीडिंग्स है ना उनकी वो बढ़ जाती है. फिजिकल, कौन सी बुक? ऑनलाइन बुक्स है बेटा बहुत सारी, यू कैन गेट इट. करंट मेडिकल प्रैक्टिस देख लीजिए, जनरल ऑक्सफर्ड जनरल बुक, जनरल प्रैक्टिस वाली जो है, ऑक्सफर्ड वाली. सो हीरा, एक में जिसमें एस्मेटिक पेशेंट था, एस्मेटिक्स में बीटा ब्लॉकर इज कॉन्ट्राइंडिकेटेड, क्योंकि बीटा ब्लॉकर कैन लीड टू ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन इन एस्मेटिक्स. इसीलिए बीटा ब्लॉकर की वजह से जो एस्मेटिक्स में कॉफ होगा वो बीटा ब्लॉकर कैन एग्रीवेटेड. एस इनहिबिटर्स की वजह से जो कॉफ होता है वो जरूरी नहीं कि एस्मेटिक्स में, वो तो किसी में भी हो सकता है. ड्राई कॉफ होती है वो, और वो ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन की वजह से नहीं होती. ठीक है, सो जो है वो इसीलिए एस्मेटिक्स में स्पेसिफिकली बीटा ब्लॉकर्स आर कॉन्ट्राइंडिकेटेड. अमंग कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स, जो भी पेरिफ्रली एक्टिंग कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स हैं, दैट कुड लीड टू पीडल एडिमा, लाइक एम्लोडिपीन, लाइक फिलोडिपीन, लाइक निफेडिपीन, ये सब पीडल एडिमा कर सकती है. सेंट्रली एक्टिंग कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स जो है वो पीडल एडिमा नहीं करती, लाइक डिल्टाइजिम एंड वेरापामिल. ठीक है, MRCGP की प्रेपरेशन के लिए बेटा, अगेन आई थिंक के MRCGP की जो क्वेश्चंस होते हैं वो किसी बुक से नहीं आते, BCQs. तो BCQs के लिए यू कैन यूज पास्ट टेस्ट, आप यूज कर सकते हो पास्ट मेडिसिन यूज कर सकते हो, बट इट इज बेटर कि अगर आप पढ़ो, यू नो, पढ़ो या मेंटोर्स हो आपके, पीपल हु हैव पास्ट, आस्क देम, राइट? फ्रॉम वेयर यू कैन गेट माय लेक्चर्स, डॉक्टर नादिया? जो है वो आई थिंक ये इंफॉर्मेशन askfaridaameen@gmail.com. सो व्हाट यू कुड डू इज दैट यू कुड जस्ट सेंड योर ईमेल टू askfaridaameen@gmail.com और वहां से आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी.
Love you too, Humaira. Does peripherally acting calcium channel blocker also cause impotence? You're asking amlodipine and nifedipine can lead to impotence. I don't think so. Kyunki impotence jo hai wo basically आपकी वेजो कंस्ट्रिक्शन की वजह से होती होगी और ये तो वेजो डायलेशन कराते हैं निफेडिपिन एम्लोडिपिन सो आई डोंट थिंक सो बट प्लीज चेक इट अगर कोई साइड में कहीं लिखा हुआ हो आई डोंट नो बट प्लीज चेक इट मिथाइल डोपा स्टार्टिंग डोज इज बीआईडी टीआईडी से भी स्टार्ट कर सकते हैं बेटा 250 टीआईडी ठीक है Why do GPs prescribe beta blocker? क्योंकि नहीं पता उनको बेटा वो पढ़ते नहीं है वो sessions attend नहीं करते CMEs attend नहीं करते इसीलिए गलती करते हैं अगर हम उनको पढ़ा देंगे अगर आप लोग जो है अपने colleagues जो कि पढ़ाई करना नहीं पसंद करते हैं आप उनको पढ़ा देंगे तो वो ऐसे काम नहीं करेंगे सो आपका काम है कि आप messenger बने अच्छे GPs बने और दूसरों को भी जो है वो पढ़ाएं You are a big fan of mine. Thank you so much, Dr. Sadia. That's good to know. Tenormin, yes, etinolol jo hai, wo, achha, bahut saalon se kuch log etinolol le rahe hote hain, and they are fine with it. Ab unko erectile dysfunction bhi nahi hai, unko problem bhi nahi hai, unke pressures bhi controlled hai, to rehne de etinolol pe, phir change mat kare. Agar koi ek antihypertensive pichle 20 saal se hai, controlled hai, koi problem nahi hai unko, mat change kare. Let it be. ठीक है ना तो एज जीपीज वी मस्ट रियलाइज कि पेशेंट जो किसी चीज पे सेटल्ड है ना उसको अनसेटल्ड मत करें अनलेस ही इज हैविंग साइड इफेक्ट्स ठीक है व्हाट इज द ड्रग ऑफ चॉइस इन क्लिनिक फॉर सस्पेक्टेड फिर वही सवाल कर रहे हैं बेटा अर्जेंट हाइपरटेंशन अभी तो बताया सारे चॉइसेस तो बताई आपको दवाइयां कौन कौन सी आप दे सकते हैं अगर किसी का प्रेशर हाई आ जाए क्लिनिक में तो ओरल आप उनको दे दीजिए 25 मिलीग्राम ऑफ ओरल ओरल कैपोटिन ओरल कैपोटिन ठीक है 25 मिलीग्राम ओरल कैपोटिन दे सकते अगर किसी का बहुत हाई ब्लड प्रेशर आए उसको आधा पौना घंटा ऑब्जर्व करें जब उनके प्रेशर थोड़े से नॉर्मल की तरफ आए आप उनको घर पे भेज दें ब्लड टेस्ट करा लें इन कजाकिस्तान जीपी मस्ट अपियर एवरी 5 ईयर्स फॉर सीएमई कोर्सेज ऐसा पूरी दुनिया में होता है सिवाय मेरे ख्याल में साउथ एशियन कंट्रीज के पाकिस्तान इंडिया और श्रीलंका के अलावा पूरी दुनिया में सीएमईज अटेंड किए बगैर जीपीज प्रैक्टिस नहीं कर सकते बीटा ब्लॉकर्स कॉजेज इंपोर्टेंस एज वेल एज इरेक्टाइल डिसफंक्शन दोनों लॉस ऑफ लिबिडो प्लस इरेक्टाइल डिसफंक्शन थैंक यू डॉक्टर अली गाइडलाइंस सिर्फ बता देने का कोई मकसद नहीं है अगर उसकी प्रैक्टिकल इम्प्लीकेशंस ना हो कोई फायदा नहीं है ठीक है यस डॉक्टर इमरान आपने मुझे सवाल किया था कि बीटा ब्लॉकर और डिल्टाइजिम दोनों एक साथ क्यों नहीं दे सकते और मैंने खास तौर पे जानबूझ के आपका क्वेश्चन अवॉइड किया था क्योंकि मुझे पता था कि ये बीसीक्यू आगे आने वाला है अगर मैं इसका जवाब अभी से दे दूंगी तो आप लोगों को जो है वो बीसीक्यू का आंसर पहले से पता चल जाएगा इसीलिए मैंने आपसे आपको उस वक्त रिस्पॉन्ड नहीं किया रोल ऑफ एस्पिरिन एंड क्लोपिडोग्रल ओके सो हाइपरटेंशन में एस्पिरिन जो है वो 50 इयर्स के बाद जो हाइपरटेंशन के पेशेंट्स होते हैं यू कैन कंसिडर गिविंग देम एस्कार्ड एस्पिरिन 75 मिलीग्राम्स ऑफ इट लेकिन नॉट नेसेसरली अगर उनको आपको लगता है कार्डियोवैस्कुलर रिस्क फैक्टर्स ज्यादा है सो यू कैन गिव देम एन एस्पिरिन लेकिन प्लीज कीप इन माइंड द साइड इफेक्ट्स क्योंकि एस्पिरिन के साथ अगर किसी को डिस्पेप्सिया है तो मत डालें एस्पिरिन पे किसी की कोई ब्लीडिंग की हिस्ट्री है जीआई ब्लीडिंग की मत डालें किसी को रीनल डिजीजेस की हिस्ट्री है अवॉइड करें एज 80 से अबव है एस्पिरिन अवॉइड करें यू नो दे कैन फॉल दे कैन ब्लीड अवॉइड करें राइट क्वैक्स ने भी टेनोरमिन पे बहुत ज्यादा लगाया हुआ है आई अग्री बट नॉट नेसेसरीली मुझे ऐसा लगता है ये क्वैक्स और बहुत सारे जीपीज भी हैं जो अपडेट नहीं करते ना अपने आप को फिर वो जो है गलत प्रैक्टिसेस करते हैं हाइपरटेंशन डेटा आप हिना पढ़ सकते हो 2019 की गाइडलाइंस है नाइस गाइडलाइंस इजीली अवेलेबल है आप गूगल पे डालिए नाइस 2019 हाइपरटेंशन गाइडलाइंस यू कैन गेट इट फ्रॉम गूगल एग्जामिनेशन पूरा देखना चाहते हैं जनरल फिजिकल एग्जामिनेशन चेस्ट एग्जामिनेशन सीवीएस एग्जामिनेशन आप लिखिए चेस्ट एग्जामिनेशन डॉक्टर फरीदा अमीन आपको जो है वो मेरी वीडियो मिल जाएगी चेस्ट एग्जामिनेशन की आपको जनरल फिजिकल एग्जामिनेशन देखना है तो उसमें जो है वो आप जनरल फिजिकल एग्जामिनेशन फरीदा अमीन करके डालें तो पूरी एग्जामिनेशन की वीडियो आपको मिल जाएगी यू कैन वॉच all the examination videos if you are preparing for your MRCGP or your MCPS TOCS or your OSCE you can do it
किसी को अगर एस्कॉर्ट से डिस्पेप्सिया हो रहा है तो बंद कर दीजिए. अगर बहुत ज्यादा कोई एंटी प्लेटलेट की नीड है तो यू कैन पुट देम ऑन क्लोपिडोग्रल, लेकिन कभी कभी क्लोपिडोग्रल से भी डिस्पेप्सिया होता है, तो इन दैट केस यू हैव टू अवॉइड बोथ द ड्रग्स. ठीक है, सो फिर वही होता है, रिस्क एंड बेनिफिट्स डॉक्टर अली आपको देखने होते हैं. रिस्क ज्यादा है पेशेंट के लिए या बेनिफिट ज्यादा है? कभी कभी एस्कॉर्ट देने से पेशेंट मर जाता है, नहीं देने से कुछ नहीं होता उसको. सही है, सो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल. कोई एलर्जिक हो लोप्रिन से एस्प्रिन से तो क्लोपिडोग्रल दे दीजिए, दैट्स ऑफ अनदर ग्रुप. ठीक है, यू कैन गिव देम क्लोपिडोग्रल. प्लेविक्स क्लोपिडोग्रल कब तक दे? यू कैन गिव फॉर अ लाइफ टाइम. अगर हाइपरटेंशन का पेशेंट है तो फॉर अ लाइफ टाइम यू कैन गिव फॉर प्रिवेंशन, बट अगर कार्डियोवैस्कुलर रिस्क फैक्टर्स उनके हैं तो दीजिए. हर हाइपरटेंशन के पेशेंट को एस्प्रिन देने की जरूरत नहीं है. ठीक है, किसी का बहुत ज्यादा हाई ब्लड प्रेशर हो तो एस्प्रिन नहीं देते. इसलिए नहीं देते क्योंकि यू नो इट कैन एक्चुअली लीड टू ब्लीडिंग. किसी का ऑलरेडी बहुत प्रेशर ज्यादा है, ब्लड में जो है ना वो प्रेशर ज्यादा है, और फिर आप उसको खून पतला करने की गोली दे दे तो ही और शी कैन ब्लीड, राइट? तो एस्प्रिन एक्चुअली जब बहुत ज्यादा सिवियर हाइपरटेंशन हो तो यू अवॉइड गिविंग एस्प्रिन. एस्प्रिन सिर्फ 75 मिलीग्राम वंस अ डे देनी होती है, और वो भी कोई एब्सोल्युटली इंडिकेटेड नहीं है हाइपरटेंशन के पेशेंट में. तो हर हाइपरटेंशन के पेशेंट को एस्प्रिन पे होने की जरूरत नहीं है. ठीक है, डॉक्टर लुबना कह रही है पैटर्न ऑफ एमसीपीएस एग्जाम चेंज हो गया है. उसमें सिर्फ चेंज इतना आया है कि पार्ट वन और पार्ट टू दोनों में एमसीक्यूज मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस बेस्ट चॉइस क्वेश्चंस हो गए हैं. शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस अब नहीं आते, सिर्फ बेस्ट चॉइस क्वेश्चंस आते हैं. यू कैन गेट सो मेनी रिसोर्सेज फ्रॉम द इंटरनेट, पास्ट टेस्ट, पास्ट मेडिसिन. अगर आप पढ़ना चाहते हैं, अगर आप सारे मॉड्यूल्स करना चाहते हैं, यू कैन टेक माय कोर्स जो मैं 6 महीने का मॉड्यूल्स करवाती हूँ सारे, उसमें पीसीक्यूज की प्रैक्टिस भी साथ साथ हो जाती है. यू कैन डू दैट. आई एम ऑल्सो अगेन गिविंग यू द ईमेल एड्रेस askfaridaameen@gmail.com. ASK ask Farida is FARIDAHAMIN@gmail.com. तो फरीदा में H आता है, ठीक है, FARIDAHAMIN@gmail.com. ठीक है, can we stop aspirin suddenly? हाँ कर सकते, कोई मसला नहीं है. सो डॉक्टर अरीबा हैज शेयर्ड अ फीडबैक फॉर्म विद यू. इफ यू वॉन्ट तो आप इस फीडबैक फॉर्म में अपना ईमेल एड्रेस डाल दीजिए. इफ यू आर इंटरेस्टेड इन गेटिंग मोर लेक्चर्स वो इसमें आप डाल दीजिए. सो इसमें इंडिकेट कर दीजिए कहीं कमेंट्स वगैरह में, सो दैट यू नो वी कैन कॉन्टैक्ट यू. येस, दिस लेक्चर इज अवेलेबल ऑनलाइन. ये लेक्चर जो है वो आप लोगों को, ये वाला हाइपरटेंशन का लेक्चर जो है वो ओपन है सब लोगों के लिए. यू कैन गेट इट. और यस हिना, यू कैन गेट ऑल द लेक्चर्स. आप लोग प्लीज ईमेल कर दीजिए. सो वी गोइंग टू गाइड यू कोर्स कैसे आप अटेंड कर सकते हो, क्या उसका प्रोसीजर है, क्या एलिजिबिलिटी है एंड एवरीथिंग. सो वी गोइंग टू टेल यू दैट. एनी अदर क्वेश्चंस हाइपरटेंशन से रिलेटेड, एनी अदर रेलेवेंट और इररेलेवेंट क्वेश्चंस, आई वुड बी हैप्पी टू आंसर यू ऑल. और कोई सवाल है जल्दी से पूछ लीजिए. इज देयर अनदर लेक्चर टुडे? नो लेक्चर टुडे, सो इट्स डन. ठीक है, इट्स डन. पासिंग मार्क्स क्या करना है शामीर? पासिंग मार्क्स का पढ़ना तो सारा कुछ है, अटेम्प्ट भी पूरा पेपर करना है, नेगेटिव मार्किंग है नहीं, क्या फर्क पड़ता है 60% हो या 65% हो, इट डजंट मैटर. यू हैव टू स्टडी एवरीथिंग, है ना, तो क्या फायदा. क्या पूछा किसी ने, हाइपरकैलेमिया के बारे में पूछा. एस इनहिबिटर्स, व्हाई एस इनहिबिटर्स कॉज हाइपरकैलेमिया? बिकॉज जो रीनल इनका जो अफेक्ट होता है ना उसमें ये पोटेशियम रिटेंशन करते हैं इस वजह से. और बताइए एनीथिंग एल्स? कैन आई टेक अ लीव? कैन आई से बाय बाय? पूछ ले जो पूछना है तो फिर जल्दी से, फैसिलिटेटर्स हाथ में नहीं आते. Any other questions if you want to ask? Thank you, Dr. Imran. Thank you, Samreen, Zaheer. Query. Kya? Kaun sa creatinine increase? Oh my God. Zaheer, I think phir se puchna padega, yaar. I missed it. Theek hai? Tomorrow's lecture, yes. Tomorrow will be a lecture on cardiovascular modules. So we are going to do angina.
and other topics of cardiovascular congestive cardiac failure करेंगे, angina करेंगे, और cardiovascular में जो जो चीजें रह गई हैं, dyslipidemia and everything. ACE inhibitors are recommended in CKD, but they also increase creatinine. Yes, that's right. So Zaheer, what happens is के initially जो ACE inhibitors है ना, थोड़ा सा creatinine raise करते हैं CRF के patients पे, तो आप उनको ACE inhibitors दे के ना उनके creatinine और potassium को बहुत closely monitor करते हो. उसके बाद एक दफा थोड़ा सा raise होता है, उसके बाद वो reduce होना शुरू होता है. So you have to very closely monitor it. इसीलिए it is always better के अगर कोई chronic renal failure का patient है, तो send them to the nephrologist rather than managing them yourself. Primary care physicians ka kaam hai ki ek dafa zarur specialist ke paas bhej ke ek second opinion leke aur phir follow kar le patient ko. Theek hai? So initially you can send them to nephrologist taki wo ACE inhibitor khud start kare, potassium ko stabilize kare, phir wo aapke paas bheje patient ko. Theek hai na? Yes, but Kainat, he's right कि ACE inhibitor ना initially थोड़ा सा creatinine और potassium भी बढ़ाते हैं ना, तो CRF के patients में बहुत आपको उसको closely monitor करना पड़ता है. It is it इसलिए it's always better कि आप उनको nephrologist के पास refer करें. ठीक है, so thank you very much all of you. I am leaving. Bye bye. See you all inshallah in another session someday. Thank you Farnivo for providing me this opportunity to talk to the general practitioners. I'm so glad if I've even made a little difference in general practice of these general practitioners. So thank you so much, and I would be happy to take any more sessions for primary care physicians as needed. So thank you. It was a wonderful session, and I, on behalf of Farm Evo as well as on behalf of FE educators, I would like to say thank you for your time and the lovely contribution. I will guide Bye-bye. All participants how they can please give us your feedback. Can we please have feedback from all of you? Ariba, can you please again post the feedback form, and can we please have feedback from all of you so that we can improve our sessions in the near future. Bye-bye.